से अहनिस फिरा जलंत से अहनिस फिरा जलंत से अहनिस फिरा जलंत से अहनिस फिरा जलंत जिनके कंत दिशा पुरी दिशापुरी जिनके कंत दिशापुरी से अहनिस फिरा जलन जलंत जिनके कंत दिशापुरी जिनके कंत दिशा अहनिस फिरा जलंत से अहनिस फिरा जलंत नानक तिना बसंत है नानक तिना बसंत नानक तिना बसंत है जिन कार वस्या कंत जिन कार वस्या कंत अहनिस फिरा जलंत से अहनिस फिरा जलंत जिनके कंत दिशा पुरी जिनके कंत दिशा पुरी से अहनिस फिरा जलंत से
ਨਿਸ ਫਿਰ ਜਲੰ ਨਾਨਕ ਤਿਨਾ ਬਸੰਤ ਹੈ ਬਸੰਤ ਹੈ ਨਾਨਕ ਤਿਨਾ ਬਸੰਤ ਜਿਨ ਕਾਰ ਵਸਿਆ ਕੰ ਜਲੰ ਦਿਸ਼ਾਪੁਰੀ ਸੇ ਐਸ ਫਿਰ ਜਲਨ ਮਨ ਕੋ ਇਸ ਮਨ ਕੋ ਬਸੰਤ ਕੀ ਲਗੈ ਨਾ ਸੋਏ ਇਸ ਮਨ ਕੋ ਬਸੰਤ ਕੀ ਲਗੈ ਨਾ ਸੋਏ ਇਸ ਮਨ ਕੋ ਬਸੰਤ ਕੀ ਲਗੈ ਨਾ ਸੋ ਇਸ ਮਨ ਕੋ ਬਸੰਤ ਕੀ ਲਗੈ ਨਾ ਸੋਏ
ए मन जले आ दूजे दो मन जले आ दूजे दोए ए मन जले आ दूजे दोए इस मन को बसंत की लगे न सोए इस मन को बसंत की लगे न सोए तिन बसंत जो हर गुण गाए तिन बसंत जो हर गुण गाए पाग हर भगत कराए हाँ पूरे पाग हर भगत कराए पूरे पाग हर भगत कराए इस मन को बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सोए ए मन जले आ दूजे दोए ए मन जले आ बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सो ए मन तंदे बांधा कर्म कमाए
एहि मन तंदे बांधा कर्म कमाया, एहि मन तंदे बांधा कर्म माया मूठा सदा बिललाए, माया मूठा सदा बिललाए, माया मूठा सदा इस मन को बसंत की लगे न सोए, इस मन को बसंत की लगे न सोए, एहि मन जले दूजे दोए, ए मन जले दूजे दोए, इस मन को बसंत की लगे न सोए। एहि मन छूटे जो सतगुरु पेटे, ए मन छूटे जो सतगुरु पेटे, जम काल की फिर आवे न पेट, जन्म काल की फिर आवे न पेट, जम काल की फिर आवे न पेट, इस मन को बसंत की लगे न सोए, इस मन को बसंत की लगे न सोए, ए मन जले दूजे दो, ए मन दूजे दो, इस मन को
बसंत की लगे न सोए इस मन को बसंत की लगे न सो। एह मन छूटा गुर लिया छड़ाए एह मन छूटा गुर लिया नानक माया मो शब्द जलाए हाँ नानक माया मो शब्द जलाए नानक माया मो शब्द जलाए इस मन को बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सो एह मन जले दूजे दोए एह मन जले दूजे दोए इस मन को बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सो इस मन को बसंत की लगे न सोए लगे न सोए लगे न सो। प्यारी सत्संग जी असी पहला डिस्कस करांगे ईरखा शुरू कित्थों होंदी है। अपने बचपने तो लैके हुण तक और उहदे चों मैनू किस किस्म दी ईरखा है ईच इंडिविजुअल नू एंड देन वी विल ट्राई टू फाइंड आउट द सोल्यूशंस।
ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੰਝ ਸਮਝ ਲਈਏ ਕਿ ਈਰਖਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਬੋਲ ਕੇ, ਜੈਲਸੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਬੋਲ ਕੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਇਰੀਟੇਟ ਹੋ ਜਾਈਏ। ਪਰ ਮੇਰੀ ਮੁਥਾਜੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸਦੇ ਵਰਡਸ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਅੱਖਰ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਪਰ ਮੇਰੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਈਰਖਾ ਔਰ ਜੈਲਸੀ ਬੋਲਣ ਨੂੰ ਮਾਇੰਡ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨਾ ਔਰ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵੱਲ ਅਗਰਸਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਮੇਕ ਬੈਸਟ ਐਫਰਟਸ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਉਸ ਚੈੱਕ ਨੂੰ ਲਗਾਈਏ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਡਾਊਟ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਐਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕੋ ਛੁਪਾਤੇ ਹੈ, ਦੇ ਫੀਲ ਇਨਫੀਰੀਅਰ ਕਿ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੋ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੂੰ। ਸਮਟਾਈਮਸ ਦੇ ਡੋਂਟ ਲਾਈਕ ਟੂ ਗੋ ਟੂ ਡਾਕਟਰ। ਔਰ ਅਗਰ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕਹੇ ਤੁਮ ਬਿਮਾਰ ਹੋ, ਦੇ ਡੋਂਟ ਲਾਈਕ ਇਟ। ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਛੁਪਾ ਲਈ ਜਾਂ ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੂੰ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਸਕੀਏ ਨਾ ਸਕੀਏ, ਆਪਣੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਛੁਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਦਬਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਪਰੈਸ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਾਈਨਲੀ ਅਸੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਧਰਮ ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਸੈਲਫਿਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਖੁਦਗਰਜ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਬਟ ਇਨ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੈਂਸ ਟੂ ਅਟੇਨ ਯੂਅਰ ਹਾਈਟ ਆਫ ਸਪਿਰਚੁਐਲਿਟੀ। ਆਪਣੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਆਪਣੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਜੈਲਸੀ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਐਮ ਆਈ ਰਾਈਟ, ਸੇ ਯੈਸ ਔਰ ਨੋ? ਹਮ ਦੂਸਰੋ ਕੇ ਸਾਥ ਈਰਸ਼ਾ, ਈਰਖਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਔਰ ਅਫਸੋਸ, ਜਿਸ ਸਮਾਜ ਮੇ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਜਿਨ ਲੋਗੋ ਮੇ, ਜਿਸ ਬਰਾਦਰੀ ਮੇ, ਜਿਸ ਕਲੋਨੀ ਮੇ, ਜਿਸ ਕੰਟਰੀ ਮੇ, ਜਿਸ ਧਰਤੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜਿਨ ਲੋਗੋ ਕੇ ਬੀਚ ਮੇ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਉਨ੍ਹੀਂ ਲੋਗੋ ਸੇ ਈਰਸ਼ਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੋ ਜੰਗਲ ਹੀ ਚਲੇ ਜਾਏ ਤੋ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਔਰ ਆਈ ਥਿੰਕ ਨੌਰਥ ਪੋਲ ਚਲੇ ਜਾਏ ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਲਾਸਕਾ ਚਲੇ ਜਾਏ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਿਲੇ ਹੀ ਨਾ ਜਿਸ ਸੇ ਹਮਕੋ ਈਰਸ਼ਾ ਕਰਨੀ ਪੜੇ। ਕਿਤਨੇ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਤੋਂ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਸੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਹੂਆ ਹੈ, ਔਰ ਹਮ ਆਪਣਾ ਸਮਾਜ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਹਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਧਾਰਮਿਕ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਨ ਲੋਗੋ ਮੇ ਰਹਿਤੇ ਹੈ ਉਨ੍ਹੀਂ ਲੋਗੋ ਸੇ ਜੈਲਸੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਹੈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਕੀ ਬਾਤ? ਕੋਈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਕੋਈ ਜੋਬ ਕੀ ਬੜੀ ਸੇ ਬੜੀ ਪੋਸਟ, ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਅਮੀਰੀ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਮੇ ਰਹਿ ਕੇ ਕੁਛ ਵੀ ਸਟੇਟਸ ਕੋ ਅਟੇਨ ਕਰਕੇ ਜੈਲਸੀ ਸੇ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾ ਸਕਦਾ। ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਹੀਂ ਵੀ। ਅਬ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਪੂਰੀ ਧਰਤੀ ਪਰ ਏਕ ਹੀ ਚਾਂਸ ਹੈ ਕਿ ਧਰਮ ਇਸਕੋ, ਜਿਸਕੋ ਸਤਿਗੁਰ ਬੋਲਤੇ ਹੈ, ਸੱਚਾ ਗੁਰ, ਸੱਚੀ ਟੈਕਨੀਕ, ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਟਰੂਥ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕੇ ਭਲੇ ਕੇ ਲੀਏ
बेस्ट विधि। हमने पहला श्लोक गायन किया, नानक तिना बसंत है। बसंत बोलते हैं ये जो स्प्रिंग्स का मौसम फॉल्स के बाद पतझड़ के बाद आता है बसंत। लेकिन आजकल वो मौसम चाहे शुरू हुआ है बट वी आर नॉट हैप्पी। हम जल रहे हैं क्यों? क्योंकि बाहर कायनात में चाहे हरियावल शुरू हो रही है, मौली धरती मौल्य आकाश, चाहे सारी वनस्पति में नए नए अंकुर खिलेंगे, फूल खिलेंगे, पत्ते आएंगे, लेकिन इंसान को क्या हुआ है? इंसान क्यों जल रहा है? कॉज ढूंढते हैं, कारण ढूंढते हैं। आज हम बहुत आराम से बैठे हैं, हम स्पीड में नहीं हैं, हमको कोई तेजी नहीं है। हमारी कार को हमने जीरो की स्पीड में रखना है। वी आर नॉट गोइंग एनीवेयर। व्हाई? क्योंकि हमने एक डेफिनेशन बनाई हुई है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ सब्जेक्ट टू व्हाट। आप ट्रेन में बैठना और देखना, आप खुद बोलेंगे ट्रेन रुकी हुई है। आपको अगर कोई बोले ट्रेन चल पड़ी है, आप खिड़की से बाहर देखते हैं, अगर लोग पीछे जा रहे हैं, पिलर्स और बिल्डिंग्स और पड़ा हुआ सामान पीछे जा रहा है, हाँ ट्रेन चल पड़ी है। सो व्हेन एवर वी फील समथिंग इज लेफ्ट बिहाइंड, ह्यूमन बीइंग्स और थिंग्स, कुछ भी अगर पीछे रह गया तो डेफिनेशन पूरी हो गई, मैं आगे बढ़ रहा हूं। मेरा आगे बढ़ने का स्वभाव है हर किसी का, लेकिन आगे बढ़ते बढ़ते मुझे तब महसूस होता है कि मैं आगे बढ़ रहा हूं अगर मैं किसी को पीछे छोड़ूं। कंपैरिजन स्टार्ट्स एंड द जेलसी ईर्ष्या ईर्खा वायरस कम्स इन। बड़े आराम से सोचना, इसलिए आज हम अपनी कार को ट्रेन को प्लेन को चलाएंगे ही नहीं, सीधा उस हाइट को फील करेंगे। मैं जब भी कभी प्लेन में बैठता हूं तो मैं नोटिस करता हूं कि जब प्लेन बिल्कुल ऊपर चला गया, 30,000 32,000 35,000 अल्टीट्यूड पे चला गया और वहां कोई चीज ही नहीं है जो पीछे छूट जाए, बिल्कुल ऐसे लगता है प्लेन खड़ा हुआ है। आप में से बहुत ने एक्सपीरियंस किया होगा। सो हम या तो आज अपनी सोचनी को 35,000 फुट के अल्टीट्यूड पे ले जाएंगे, कुछ भी पीछे छोड़ना ही नहीं है, और वी विल ट्राई टू फील मुझे आगे इस शर्त पे नहीं बढ़ना कि मैंने दूसरों को पीछे छोड़ना है, क्योंकि दूसरों को पीछे छोड़ने वाली कंपटीशन की, नंबर्स की, मेरिट्स की, दूसरे से आगे निकलने की जो बीमारी है उसको धर्म बताता है। मेडिकल साइंस नहीं बोलती है कि ये वायरस जेलसी का है। बट हम तो हजारों सालों से ट्यून्ड हैं, बच्चे क्लास में फर्स्ट आए कि नहीं आए, कंपटीशन। ओ माय गॉड, पूरी धरती के लोग बर्बाद हो रहे हैं इस कंपटीशन की रेस से। उनके रोम रोम में ईर्खा ईर्ष्या जेलसी इंजेक्ट की जा रही है। पेरेंट्स आर नेवर हैप्पी अगर बच्चे के नंबर कम आए हैं,
पेरेंट्स आर वेरी हैप्पी अगर बच्चे ने टॉप किया है. देर आर मैनी पेरेंट्स अगर उनका बच्चा ऑल ओवर इंडिया या अपने स्कूल या अपने कॉलेज में टॉप ना करे, टॉप से 1% नंबर कम आए, दे आर नॉट हैप्पी. तू तो बोलता था मैं टॉप करूंगा. सिमिलरली रिश्तों में मेरे बच्चे का सबसे टॉप जगह पे रिश्ता होना चाहिए, उच्चे कर. कंपेयरिंग विद हुम, हु इज उच्चा कर? जो इन इंसानों ने बनाया हुआ है, ये इनकी कमाई 10 लाख है, ये नीचा घर है, इनकी कमाई 10 करोड़ है, ये उच्चा कर है? या इनको 10 करोड़ बंदे जानते हैं, इनकी बरादरी बड़ी है, उच्चा कर है? हाउ वी डिफाइन उच्चा कर? अपनी मर्जी से बनाया हुआ है. अवल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत के सब बंदे, सारे कुदरत के बंदे, उच्चा कर केड़ा हो गया? माय गुडनेस, वी आर बीइंग टॉर्चर्ड. कंपटीशन. अब ये जेलसी शुरू कहां से हुई, आप अपने साथ रिलेट करके देखो. आपके घर में कोई बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा, बहुत मन की चाहत वाला मेहमान आया, आपने उसे बुलाया भी था, आपके कहने पर वो आया भी, लेट भी नहीं आया, जब बुलाया तब आया, और जब मेहमान घर आपके आए, आपके मेरे समेत, जदों मेहमान साढ़े घर आवे, उस वेले असी घर ना होइए, असी किधरे होर गए होइए. मेहमान नू बुरा लगेगा या नहीं लगेगा, हो सकता है मेहमान एलिवेटेड है, हो सकता है मेहमान रब जी ने, रब जी बुरा ही नहीं मनाते, रब जी नू आना नहीं पैंदा, रब जी ऑलरेडी भगवान जी हमारे घर में ही रहते हैं. अगर हमारे घर में मेहमान आया है और वो एलिवेटेड है, वो बुरा नहीं मनाता कि हम घर नहीं है, तो हु इज लूजर, मैं या मेहमान? उच्चा बोलो, मैं या मेहमान? होस्ट या मेहमान? होस्ट. हम लूजर हैं. अब इस इल्यूजन के साथ इस श्लोक को समझो. नानक तिना बसंत है जिन घर वसिया कंत, जिनके हृदय घर में भगवान जी को जो प्रेजेंट, गॉड अल्लाह खुदा वाहिगुरु को जो महसूस करते हैं कि प्रेजेंट यहाँ पर है, अपने घर में हमारे मेहमान जी हैं. तो अगर मेहमान जी आए हैं तो मैं मेहमान जी से मिलूँ ना. मेहमान को हम ऑफर करते हैं चाय पियोगे, ठंडा पियोगे, वी आर देयर टू सर्व, कर दे ना. उच्चा बोलो. तो जे मेहमान आया है और असी घर नहीं हाँ, नानक जी कहते ने जे तुसी अपने घर हो, मेहमान आया है, नानक तीना सदा बसंत है, 12 महीने होल लाइफ, सवेरे शाम ऑलवेज बसंत है. कबीर ऐसा बीज बोइए जो 12 मास फलंत. माय गुडनेस, अबे है कोई दुनिया की धरती पे ऐसा किसान जो 12 महीने का एक बीज लगाता हो, फसल कभी खत्म ही ना होती हो और हमेशा ब्लॉसमिंग ही रहे, हमेशा फल ही देती जाए, काटते भी जाओ और उगी ही रहे. कबीर ऐसा बीज बोइए जो 12 मास फलंत. नानक तीना सदा बसंत है, ऑलवेज. वाओ, हमेशा खुशी चाहता है, हमेशा ब्लिस चाहता है, हमेशा तू चाहना है कि मैं नानक भगता सदा विकास खेड़े विच रवा, तो
ਤਾਂ ਨਾਨਕ ਤਿੰਨਾ ਸਦਾ ਬਸੰਤ ਹੈ ਜਿਨ ਘਰ ਵਸਿਆ ਕੰਤ। ਹੁਣ ਬੜੇ ਅਫਸੋਸ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ ਕੇ ਕੰਤ ਦਿਸ਼ਾ ਪੂਰੀ, ਪਰਦੇਸ ਗਏ ਹੋਏ ਹੈ। ਸੇ ਐਨਿਸ ਫਿਰੇ ਜਲੰਤ, ਦ ਮੂਮੈਂਟ ਵੀ ਥਿੰਕ ਕਿ ਮੁਝੇ ਦੂਸਰੇ ਸੇ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਦ ਮੂਮੈਂਟ ਆਈ ਲੁੱਕ ਐਟ ਅਦਰਸ, ਬਸ ਆਪਣੇ ਘਰ ਸੇ ਆਊਟ, ਦਿਸ਼ਾ ਪੂਰੀ ਐਬਸੈਂਟ। ਤੂੰ ਯਾਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਿਧਰੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਅਚਾਨਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ ਹੈ, ਰਾਤ ਕੋ ਸੁਪਨੇ ਮੇਂ ਪਤੀ ਬੋਲ ਰਹਾ ਥਾ, ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ, ਪਤਨੀ ਕਾ ਨਾਮ ਸੁਨੀਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਤਨੀ ਅਚਾਨਕ ਉੱਠ ਗਈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈ, ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ, ਸੋ ਜਾਓ ਨਾ ਸੋ ਜਾਓ ਨਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਸੋ ਗਿਆ, ਅਬ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਹਾ। ਸੁਬਹੇ ਪਤਨੀ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਟੇਬਲ ਪਰ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ, ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਰਾਤ ਕੋ ਕਿਸ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਰਹੇ ਥੇ ਸੁਪਨੇ ਮੇਂ, ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ। ਅਬ ਪਤਨੀ ਕੋ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਤੀ ਸਾਥ ਮੇਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਬੈੱਡ ਪੇ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਕੰਫਰਟੇਬਲ। ਬਟ ਨਾਓ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਅਨਕੰਫਰਟੇਬਲ ਕਿਉਂਕਿ ਹੀ ਇਜ਼ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਸੁਨੀਤਾ, ਹੀ ਇਜ਼ ਨੇਮਿੰਗ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ। ਤੋ ਸੁਬਹ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ, ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਰਾਤ ਕੋ ਸੁਪਨੇ ਮੇਂ ਕਿਸ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਰਹੇ ਥੇ, ਬੋਲਾ ਕਿਸ ਕਾ, ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਸੁਨੀਤਾ ਸੁਨੀਤਾ ਬੋਲ ਰਹੇ ਥੇ। ਯੂ ਨੋ ਵਟ ਹੀ ਸੈਡ, ਹੀ ਸੈਡ ਕੌਣ ਕਮ ਵਕਤ ਸੋ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਮੈਂਟਲੀ ਤੋ ਮੈਂ ਸੁਨੀਤਾ ਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਥਾ। ਜਬ ਹਮ ਵਹਾਂ ਪਰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਗੜਬੜ ਹੈ, ਜੈਲਸੀ ਸਟਾਰਟਸ। ਸੋ ਜੈਲਸੀ ਜਹਾਂ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਵੋ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਘਰ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਕੋ ਖੁਸ਼ੀ ਖੇੜਾ ਬਨਸਪਤੀ ਜੈਸੀ ਬਲੌਸਮਿੰਗ ਹਰ ਸਾਲ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਆਪਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੱਤ ਝੜ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਫਾਲ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ, ਔਰ ਕਭੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ, ਅਨਲੈਸ ਸਭ ਕੁਛ ਕਾਮ ਕਾਜ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੌਕਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਕਰਤੇ ਕਰਤੇ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ ਪੂਰੇ ਕਰਤੇ ਕਰਤੇ ਅਗਰ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ ਕਿ ਮੁਝੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲਈ ਬਸੰਤ ਚਾਹੀਏ। ਸੋ ਅਗਰ ਹਮਨੇ ਪੀਛੇ ਕਿਸੀ ਕੋ ਛੋੜਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਇਸੀ ਸਮਾਜ ਮੇਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਤੋ ਦੂਸਰੋ ਕੇ ਸਭ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਮਕੋ ਦੇਖਣਾ ਹੋਗਾ ਕਿ ਇਨ ਸਭ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਮੁਝੇ ਈਰਖਾ ਨਾ ਹੋ। ਸੁਭਾਵਕ ਹੈ, ਓਬੀਅਸ ਕਿ ਈਰਖਾ ਹੋਊਗੀ। ਔਰ ਆਂਸਰ ਕਿਆ ਮਿਲੇਗਾ? ਆਂਸਰ ਇਹ ਮਿਲੇਗਾ ਕਿ ਤੂੰ ਗਲਤ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਵੋ ਪਿੱਛੇ ਸੁਣਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਟੀਵੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖਤੇ ਹੋਏ ਪਤਨੀ ਬੋਲੀ, ਟੀਵੀ ਪਰ ਫਿਲਮ ਦੇਖਤੇ ਹੋਏ ਪਤਨੀ ਬੋਲੀ ਪਤੀ ਸੇ, ਦੇਖੋ ਵੋ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ ਕਾਜੋਲ ਕੋ ਕੈਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ, ਤੁਮ ਐਸੇ ਕੀਆ ਕਰੋ ਨਾ। ਤੋ ਪਤੀ ਬੋਲਾ, ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ ਕੋ ਐਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਕੇ 70 ਲੱਖ ਮਿਲਤੇ ਹੈ, ਅਗਰ ਮੁਝੇ ਮਿਲੇ ਤੋ ਮੈਂ ਇਸਸੇ ਵੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਪਿਆਰ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਬਲੇਮ ਕਮਸ ਔਨ ਮੀ ਕਿ ਮੁਝੇ 70 ਲੱਖ ਦੇਣੇ ਆ, ਇਫ ਆਈ ਡੋਂਟ ਗਿਵ ਤੋ ਵੈਸਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਵਾਈ ਟੂ ਕੰਪੇਅਰ, ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਾਪੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹ ਵਾਲਾ ਪਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਵਾਲੀ ਸਟੇਟ ਆਫ ਮਾਈਂਡ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜੋ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਵੋ ਮਿਲਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ
साडा पहला शब्द इस मन को बसंत की लगे ना सोए, इनों की खुशबू लगती नहीं है बसंत की, हर साल चढ़ता है, अजकल भी आया है। बसंत की सोए नहीं लगती, सो नहीं लगती, बसंत का मैसेज ही नहीं मिलता किनू, मेरे मन को। इस मन को बसंत की लगे ना सोए, कारण की है, ये मन जलिया दूजे दोए, दूसरे से द्वैत करके, ईर्ष्या करके, जेलसी करके, ड्यूअलिटी के कारण उससे जेलसी करके, जलता है। मैं आपको कोई धर्म नहीं पढ़ा रहा हूं, कोई खास किसी मजहब को नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं आपके साथ मिल के अपने आप को और आपके साथ मिल के ये सीख रहा हूं, क्योंकि हम गुरु जी नहीं है, बाबा जी नहीं है, संत जी नहीं है, ब्रह्म ज्ञानी जी नहीं है, हमारे कोई चेले नहीं है। मैं तो अपने भारतवासियों के साथ मिलके इस सारी दुनिया के साथ ये शेयरिंग कर रहा हूँ कि ये जेलसी आई कहाँ से, इस जेलसी को रिकॉग्नाइज तो करके देखो, रिकॉग्नाइज किया तो छूट ही जाएंगे। तो इस मन को बसंत की लगे ना सोए, ए मन जलिया दूजे दोए, सारे शब्द का सेंट्रल आइडिया है। बसंत महला तीजा, बसंत राग विच गुरु अमरदास पातशाह जी का यह शब्द है। शब्द का रहाओ पॉज थीम है, मन जलता है, जलने का कारण बता दिया, जलने के आफ्टर इफेक्ट्स और जलने के सिम्टम्स पहले बताए, और सिम्टम्स के बाद आफ्टर इफेक्ट्स बताए, और उससे छूटना बताया जाएगा हमें, हम मिलके इसको समझते हैं। सो अगर हम ड्यूअलिटी में हैं और ड्यू टू कंपैरिजन विद अदर्स अगर साड़ी स्टेट ऑफ माइंड है, देन जलन, ईर्खा का वायरस, ईर्खा के कारण जलन स्टार्ट्स। हुन ए असी सोचना है कि असी छुटना किस तरह है, पर असी ट्यून्ड हाँ कदों तो, बचपन तो, असी चारों पासे अपने पेरेंट्स, ब्रदर सिस्टर्स और सारे रिश्तेदार और बरादरी और समाज और पड़ोसी सब जगह देख रहे हैं, वो देख देख के असी बचपन तो कैच करना शुरू किया। सो ईरखा दी जलन शुरू हो गई। हुन ईरखा दी जलन दे कारण ने कि जो उसके पास है वो मेरे पास होना चाहिए, पोजेसिवनेस, पकड़ की आदत, ऑब्सेसिवनेस। ऑब्सेसिवनेस होता है ख्यालों की पकड़, ख्यालों को पकड़ के रखना, ऑब्सेशन, ये ख्याल तो मैंने छोड़ने ही नहीं है। ओ वीर जी, अगर कंपीट ही नहीं करेंगे, कंपेयर ही नहीं करेंगे, हम आगे कैसे बढ़ेंगे? ना इम्प्रूवमेंट तो चाहिए ना। मुझे नहीं पता कि इम्प्रूवमेंट हुई या नहीं हुई, मुझे आज ये प्रॉब्लम है कि जेलसी हुई कि नहीं हुई। आप में से कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा कि एचआईवी एड्स हमें हो जाए पर हम आगे बढ़े। आप में से कोई भी नहीं चाहेगा हम में से कि हमको कैंसर हो जाए, बिल्कुल टर्मिनल इल हो जाए जिसमें डॉक्टर जवाब दे दे पर हम आगे बढ़े, कोई भी नहीं चाहेगा। पर हम अपनी इस बीमारी को बिल्कुल सप्रेस करके बड़े धार्मिक बने हुए हैं, बड़ी इकॉनमी को ऊपर ले जा रहे हैं, बड़ा चांद पे जा रहे हैं,
बड़ा सोच रहे हैं, बड़ा कुछ डेवलप हो गया है, हम बहुत आगे पहुंच गए हैं। भाई तो भाई से नफरत करता है, बहन भाई नफरत करते हैं, छोटे बच्चे से लेके बुजुर्ग तक नफरत करते हैं। क्या बड़े, क्या इकॉनमी हाई हुई, कहाँ गए? वाई वी नीड द कंपिटिशन? सिर्फ इसलिए कि ऊंचे नंबर लाने वाले स्कूल में उच्ची फीस होगी और लूटने वालों को आसान हो जाएगा। उच्चे नंबर आने से उच्ची यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगी, उच्ची यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलने से वड्डी सारी कंपनी में जॉब मिल जाएगी, वड्डी सारी तनख्वाह मिलेगी। वहां भी लूटने और एक्सप्लॉइट करने वाले मिल जाएंगे। और पोजेसिवनेस, ऑब्सेसिवनेस, हम सब ने, मैंने इंटरनेट को ऐसे ही अचानक खोल के देखा, उसमें मैंने जेलसी को डाला और सर्च करने लगा तो एकदम से आया कि डोंट मिसअंडरस्टैंड जेलसी एज एनवी। अब मैं एनवी पढ़ने लग गया, व्हाट इज एनवी? मेरे को शेक्सपियर के घर तक जाना पड़ा एनवी को ढूंढने के लिए। हाँ जी, अंग्रेजी वाले हो, एनवी किसको बोलते हो? दे सेड एनवी ना जेलसी नहीं होती, एनवी होता है दूसरे को देख के उसके गुणों को लेके आप आगे बढ़ना। बट देर इज वन इंग्लिश सेइंग ऑल्सो, द अदर इज हेल। मतलब अपने वास्ते एक नर्क क्रिएट कर ही लिया कि मुझे कोई दूसरा दिखाओ जिसमें गुण है तो फिर मैं वैसे गुण, नाम इसका एनवी रख दिया। आई कॉल इट नोशन, आई एम सॉरी टू से, एनवी छवी अदर स्टिल प्रिवेल्स। भावें रश्क है, भावें नकल है, ते सानू वैसे नकल करनी नहीं चाहिए। एक मैं बहुत पुरानी गल सुनी सी, एक दुकानदार दोपहर को पत्नी के बोलने पर घर में खाना खाने आओगे? उसने हाँ बोला, आऊंगा। वो आता है, ये घर आता है, ये बड़े प्यार से उसके लिए खाना बनाती है और बहुत प्यार में भीग के उसके लिए खाना परोसती है, और ये उसको गर्मी ना लगे, मच्छर मक्खी ना आए, पास बैठ के पंखा करती है ऐसे, और निहार रही है उसको, मेरे पति जी खाना खा रहे हैं, मैं इनकी सेवा टहल कर रही हूं, बहुत दिल से प्यार से ट्रूली। और खाना खाने के बाद उनको पूछती है, आप थोड़ा सा रेस्ट करना चाहेंगे? मैं मंजी बिछा दिया, चादर डाल दिया। उसको नींद आ गई, वो लेट गया, वो सो गया। ए सोच रही है, मैं वेली बैठी रहा, पंखी चोला, उन्हें मना कर दिता, नहीं पंखी नहीं चाहिए। इन्हें सोचा मैं अपने आप को होर काम में बिजी रखा, गुणवंती सी, गुणा वाली सी, टीवी होंदे नहीं सी। उन्हें की कीता, एक मसाला कुटन वाला इमाम दस्ता, उदे विच इस तरह लै लैके दाल नू कुटदी जा रही सी। दाल कुटद्या कुटद्या ए इमाम दस्ता, वो जो आज की लैंग्वेज में वो जो उस पे हैमर करती थी, स्ट्रोक देती थी दाल को पीसने के लिए, वो इसने हैमर नू एंज चुकया। पति जाग पिया, एंज एंज कर रही सी, पति जाग पिया। हाँ क्या? इतनी उदे प्यार इच भिजी हुई है,
कि उदा कहना एकदम एक सकिंटली भी मिस नहीं करना चाहती, उदी सेवा च हाजिर है। स्टोरीज इल्यूजन सेज दो आई डोंट बिलीव इन मिरेकल, पर स्टोरी सेज उदा इमाम दस्ता उन्हें इत्थे ही छोड़ दिता, पर यहाँ रखने का भी टाइम नहीं वेस्ट करना, मैं आपकी सेवा के लिए हाजिर हूँ। पति ने कहा पानी लाओ, इन्हें इमाम दस्ता इत्थे ही छोड़ दिता, वो इत्थे ही खड़ा रहा। उहदे प्यार दा प्रतीक, जस्ट प्रतीक, वो इमाम दस्ता दा हैमर इत्थे ही खड़ा रहा और यह दौड़ के उहदे वास्ते पानी लैन गई, उसने दिता। दिस होल सीन इज बीइंग वॉच्ड बाय वन पड़ोसन एनवी, पड़ोसन देख रही सी, वाओ कितना प्यार है इनमें। अपने पति नू कहती है पड़ोसन, आप भी कभी घर आया करो ना। वो आ गया, खाना खाओगे ना? ओके। हुन इन्हें सारा सीन देखा है सी, ये भी चाहती है, नेगेटिव नहीं है, अंग्रेजी एनवी की लैंग्वेज में, राइट, ये भी चाहती है मैं भी पति दी एन जी सेवा करा, उसका ही प्यार करा। इसने पति नू बुलाया, इसने पति नू उसी प्यार पड़ोसन दे जो इन्हें सीन देखा सी, सच्चे प्यार इसने उन्हें खाना परोस के दिता, परोस के पूछा थोड़ा सो गए, इन्हें पक्खी झोली उहदे वास्ते मंजी डाई, वो लेट गया, वो सो गया। ए इमाम दस्ता ले आई और उहदे विच इंजी दाल कुट्टन लग पई, पड़ोसी अपने पति नू देख रही है, जैसे ही मेरे को ये बोलेंगे मैं वहीं पर इसको रोक दूंगी और ये यहीं पर खड़ा रहेगा और मैं दौड़ के जाऊंगी, अपने पति को पानी दूंगी, राइट। सो शी डिड, पूरी पॉजिटिव है एनवी, उस तरह ही चंगा गुण करन लगी है, राइट। नाउ शी इज कॉपिंग, इनू गुरु साहब बड़ा बहुत बारीकी नाल, बड़ी सॉफ्टनेस नाल कहंदे ने, रीसां करें तिनाड़ियां जो सेवें दरखड़ियां, जो ऑलरेडी वन विद गॉड है उनकी नकल मारते हो, रीसां करते हो, रिचुअलिस्टिक कॉपीज एंड प्रैक्टिसेस करते हो, पर वो सच्चा प्यार नहीं सी। एंज करी जा रही है, पति सुत्ता है, थोड़ी देर बाद इसने देखा उठा ही नहीं, पानी मांग ही नहीं रहा। एने इमाम दस्ता इंज करदे करदे उहदे चों एक दाल दा दाणा चुक के ऐसे मारा, शायद उठ जाए, शायद पानी मांगे, और उस टाइम मेरा ये यहाँ पर हो। शी डिड दैट, एक दाणा मारिया, वो सो रहा सी, कूक, इन्हें दूजा दाणा मारिया, तीजा मारिया, हुने दी पेशेंस खत्म हो रही है, इन्हें बड़े दाणे मारे, वो नहीं उठ्या, इन्हें लैके ना रीसां करे तिनाड़ियां, मनु एनवी समझ नहीं आई। और आई टेक दिस लिबर्टी टू से कि मैं एनवी नाल सहमत नहीं हो सकिया, क्यों, क्योंकि एनवी च यू नीड समबडी टू कंपेयर, आपने ये फील कर लिया कि ये इसकी ट्रेन इस मेरे से आगे जा रही है, मैं पीछे हूँ, और यू वॉन्ट पैरेलल योर ट्रेन टू बी, और यू वॉन्ट टू गो फॉरवर्ड, है एक अपने वास्ते जेलसी दा वायरस अटेन करन दी सोर्स बना ली।
सो आप सबने सुना होगा अपनी औकात में रहा कर, सबने सुना होगा अपनी औकात को नहीं भूलना चाहिए। मुझे ऐसे लगता है जब हम अपने घर से, मन रूपी घर से, अपनी बॉडी के अंदर से निकल के दूसरे के घर जाते हैं ना, मेंटली मन करके थॉट प्रोसेस में, तो हम अपनी औकात, अपनी जात, जात डज नॉट मीन कास्ट सिस्टम, जात मीन्स के तू इंसान है, अपनी औकात अपनी जात भूल गए। अपनी औकात अपनी जात भूल जाना, जेलसी स्टार्ट्स। एक जगह फरीद जी कहते ने, रुखी सुखी खाए के ठंडा पानी पी, वेक पराई चोपड़ी ना तरसाई जी। ए सारे एनवी नाल भी सहमत नहीं ने, भावें फरीद जी इस्लाम मनते हैं या नहीं, भावें कबीर जी इस्लाम और हिंदुइज्म मनते हैं या नहीं, भावें गुरु नानक जी इस्लाम और हिंदुइज्म और दुनिया के मजहब मनते हैं कि नहीं, पर सारे ही दूसरा इंसान से कंपेयर करके ईरखा तो छुड़ाना चाहते हैं कि डोंट कंपेयर विद एनी बड्डी। दूसरा इंसान दे नाल करेगा वो दूजा दोए आन आन बाट हो जाएगा। इस करके वो कहते ने दूजे नाल कंपेयर ना करी, रुखी सुखी खाए के ठंडा पानी पी, वेख पराई चोपड़ी ना तरसाए जी। तेनू इस पासों बच के रखना पड़ेगा। एक जगह फरीद जी कहते ने, फरीती फरीदा राती वड्डियां तुक तुक उठन पास। पास की होंदा है, नियर नहीं होंदा, पास मतलब पासे, सारे अंग टूट रहे हैं, जल रहे हैं, पेन हो रही है, तुक तुक उठन पास, त्रिक तिना दा जीव्या जिना विडाणी आस। जो अपने अंदर दे रब, अपनी बॉडी अंदर नहीं रहते ने, अपनी औकात भूल जाते हैं, विडाणी आस में चले जाते हैं दूसरों के ऊपर। विडाणी मीन्स अदर, एनी अदर पर्सन से कंपेयर जब करते हैं। अभी रिसेंटली मैंने सुना, पति बोला तू मेरे जितना वजन नहीं उठा सकती, तू मेरे जितनी देर खड़ी नहीं हो सकती, तू मेरी जितनी देर मेहनत नहीं कर सकती। पति पत्नी ने छूटते ही जवाब दिया, तुम मेरे जैसे बच्चे पैदा नहीं कर सकते। होता है ना। सो हुन फरीद जी कहते ने बड़े दुख दे नाल कि मैं ना अपने घरों बाहर जाता हाँ तो मैं ना जलदा हाँ। किस तरह कहते ने, फरीदा जे मैं हुंदा वारिया मित्ता आएड़िया, मित्ता होंदा गैस्ट, मेरा बिलवड, मेरा प्यारा मित्र, अगर मेरा मित्र मेरे घर आया है और मैं सच्ची मुची उदे ते वारने जाना चाहता, जे मैं प्यार से उसको कुछ सर्व करना चाहता हूँ, तो मैंने वो नहीं किया। क्यों? क्योंकि मैं घर से एबसेंट था। तो उससे क्या हुआ, हेड़ा जले मजीठ ज्यों ऊपर अंगारा। हेड़ा होंदा मेरी बॉडी, मेरी मन रूपी बॉडी, मेरा सारा तन ऐसे जलता है जैसे लाल अंगारा के ऊपर किसी बर्तन को रखा जाता है, जैसा कुन्नी थल्ले कोयले सड़ देने ना, अग लगती है ना, इस तरह मेरा हिरदा, मेरा मन, मेरा सारा तन, मेरा सारा थॉट प्रोसेस जलन वाला बन जाता है, ईरखा शुरू हो जाती है। हेड़ा जले मजीठ ज्यों ऊपर अंगारा। मैं अपना रब लूज कर लिया, रब जी किधरे नहीं गए, सिर्फ मैं अपने गॉड नू ओमनी प्रेजेंट ना समझ के दूर समझ लिया, अपने मजीठ नू, अपने प्यारे नू। रब दे नाल पक्का रंग, पक्के रंग दे नाल मजीठ किया जाता है। मेरे हिरदे दा जेड़ा सी ना वो मैं जला लिया। हम अपने अंदर के ईश्वर भगवान को मार देते हैं, जबकि भगवान जी के बारे में बोला जाता है अकाल मूरत है, अजूनी है, काल रहत है, उसको इटर्नल है, उसको कोई नहीं मार सकता। पर ईर्ष्या की जलन के कारण हम अपने अंदर के खुदा, गॉड, वाहेगुरु, भगवान को
जला लेते हैं, ओ माय गुडनेस। फरीदा जे मैं हुंदा वारिया मिता आयड़िया हेड़ा जले मजीठ जो उपर अंगारा। मैं दूजिया दे बूए ते जाके बैठ जांदा। सो पराए बूए ते बैठन नाल ईरखा शुरू हो जांदी है। बार पराए बैसना, दूसरों के घर के बाहर बैठना मुझे भगवान जी खुदा जी मत दो। डोंट गिव मी दिस थॉट प्रोसेस के मैं लोगों के बारे में बातें करूं। अपने घर से उठ के और लोगों के दर पे बैठा रहूं। फरीदा बार पर आए बैसना, दूसरों के दरवाजे पे साईं मुझे ना दे। बार पर आए बैसना साईं मुझे ना दे, जे तू एवे रखसी जियो शरीर ओले एज इफ मर गए, जिंदा ही नहीं है। पर तुसी एक इल्यूजन सुना सुनिया है या नहीं? एक इल्यूजन बना के देखो। एक एथे एना पतीला रखो, बर्तन रखो और उसमें नीचे आग जलाओ। बर्तन में पानी को उबालो, पानी उबल रहा है, नीचे आग जल रही है। अब उबलते हुए पानी में एक डड्डू या एक मेंढक लाके डालो। अब जैसे ही डड्डू को डालेंगे ये पानी को टच करते ही अंदर जाते ही अपनी पूरी फोर्स ताकत से जल्दी जंप करके बाहर निकल जाता है। ठीक है, डड्डू बाहर निकल जाता है। डड्डू को जलन वाला गर्म पानी जो उसको जला देगा पसंद नहीं है। डड्डू कहीं किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ के नहीं आया, डड्डू नू बिल्कुल नहीं पसंद। डड्डू नू इतनी समझ है मैं मर जाऊंगा सड़ जाऊंगा। फाइन, हुन आग बंद कर दो, पतीला बर्तन बदल दो, नया पतीला बर्तन रखो और इसमें ठंडा पानी डालो। डड्डू यार आ, तेरे को मैं स्विमिंग कराता हूँ, आप इसमें डालो। डड्डू इज वेरी हैप्पी, डड्डू लाइक्स टू स्टे इन, है ना? जिवें असी कभी जिंदगी स्विमिंग पूल ना देखा होवे या बीच ना देखी होवे और सानू चांस बन जाए वी लव, सानू स्विमिंग पूल मिलिया आओ नहाइए आओ एंजॉय करिए, डड्डू बड़ा खुश होंदा है मनु ठंडा पानी मिलिया। हुन पता की करो, हुन थल्ले आग लगाओ। आग लगाने तो बाद आस्ता आस्ता इसका टेम्परेचर ऊपर होगा। ये ही डड्डू जी भाई साहब जिनको पहले गर्म पानी नहीं पसंद था, आप अपनी आंखों से देखेंगे पूरा पानी उबल गया और अंदर ही डड्डू जी उबल गए और जल गए और मर गए, पर अब जंप मार के निकलिया नहीं। ओह अफसोस। स्लोली स्लोली अगर हमको जलाया जाए डड्डू की तरह, हम सियाने व्याणे इंसान होके पहले 1,000 के मकान 10,000 के मकान में रहते थे, आजकल 5 करोड़ 8 करोड़ के मकान में रहते हैं। कार भी है, हवाई जहाज पे चढ़ते हैं, बहुत बैंक बैलेंस है, बड़े कामयाब है, बड़े पढ़े लिखे हैं, एंड वी आर रेडी टू बी बर्न्ड लाइक डड्डू। इस तरह सानू ईरखा दा कीड़ा लग जांदा है और असी आस्ता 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 जलदे जांदे हाँ। ईरखा दा कीड़ा, ईरखा दा वायरस साढ़े अंदर वड़ जांदा है, तां
ਸਾਡਾ ਜੀਣਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਏ ਬੂਹੇ 'ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਘਰ ਭਾਵੇਂ ਸੜ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਮਾਈ ਗੁੱਡਨੈਸ, ਵੰਸ ਓਨ ਹਾਊਸ ਇਜ਼ ਬੀਂਗ ਇਗਨੋਰਡ। ਈਰਖਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸਿਮਟਮਸ ਹੈ, ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਇਤਨੇ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਹਨ ਜਿਤਨਾ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਸੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਹਨ। ਅਬ ਡੱਡੂ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਬਲ ਰਿਹਾ ਸਲੋਲੀ ਸਲੋਲੀ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਵਾਈ ਡੂ ਆਈ ਕੰਪੇਅਰ, ਵਾਈ ਸ਼ੁੱਡ ਆਈ ਕੰਪੇਅਰ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਜਲਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਤਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਅੰਦਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਉਹ 24 ਘੰਟੇ ਹਿਟਲਰ ਬਣੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ। ਕਿਉਂ? ਕਿੱਟੀ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗੀ ਵਹਾਂ ਪਰ ਲੋਕ ਪੁੱਛੇਂਗੇ, ਬਰਾਦਰੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛੇਂਗੇ ਤੇਰੇ ਕਾਕੇ ਦੇ ਨੰਬਰ ਕਿਤਨੇ ਆਏ। ਔਰ ਆਪ ਜਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਮੁਸੀਬਤ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਤੋਂ ਉੱਥੋਂ ਬੋਰਡ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਨੇ, ਉੱਤੋਂ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਸੰਤ ਜੀ, ਕੋਈ ਪੀਰ ਜੀ, ਕੋਈ ਫਕੀਰ ਜੀ, ਕੋਈ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ, ਕੋਈ ਮਾਲਾ, ਕੋਈ ਮੰਤਰ, ਕੋਈ ਤਾਂਤਰਿਕ ਢੂੰਡ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਾਇਰਸ ਕੀੜੇ ਈਰਖਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪੂਰਾ ਘਰ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਲਾਈਟਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਬਲੀਡਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਇਹ ਕੋਈ ਤਾਂਤਰਿਕ ਢੂੰਡ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਸੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਦੁਖੀ, ਜੈਲਸ ਫਰੋਮ ਅਦਰਸ। ਈਰਖਾ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਅਤੇ ਝਗੜਾਲੂ ਬਿਰਤੀ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦਿਨ ਰਾਤ ਅਤੇ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਦੇ ਖਿਆਲਾਂ ਕਾਰਨ ਵੈਰੀ ਤਲਖੀ ਐਨਮਿਟੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਬਣਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜੈਲਸੀ ਲੀਡਸ ਟੂ ਹੇਟਰਡ ਐਂਡ ਵਾਇਲੈਂਸ। ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਆਜ ਜੋ ਵਾਇਲੈਂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ, ਔਰ ਕਿਸੀ ਕੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮੇਂ ਕਹੀਂ ਕੋਈ ਪੰਗਾ ਹੁਆ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਾ, ਜਿਸਕੋ ਹੁਆ ਉਸੇ ਜੈਲਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਔਰ ਵਾਇਲੈਂਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਸੋ ਆਜ ਕੀ ਵਾਇਲੈਂਸ ਕੇ ਪੀਛੇ ਵੀ ਈਰਖਾ, ਜੈਲਸੀ, ਬਿਮਾਰੀ ਹੀ ਰੂਟ ਕੌਜ਼ ਹੋ ਸਕਤੀ ਹੈ। ਕਾਸ਼ ਅਗਰ ਹਮ ਸੋਚੇ। ਈਰਖਾ ਕਾਰਨ ਹੋਰਨਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਵੇਖ ਕੇ ਬੇਚੈਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਕਸੈਸ ਐਂਡ ਫੇਮ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦਾ ਦੇਖ ਕੇ। ਈਰਖਾ ਨਾਲ ਨਿੰਦਕ ਸੁਭਾਅ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਨੀ, ਬੈਕ ਬਾਈਟਿੰਗ ਕਰਨੀ, ਲੈਗ ਪੁਲਿੰਗ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਸਭ ਵਾਇਲੈਂਸ ਹੈ, ਕਾਰਨ ਈਰਖਾ। ਅਗਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਵੋ ਫਲਾਨਾ ਬੰਦਾ ਭਗਵਾਨ ਕੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁਆ ਹੈ, ਫਲਾਨੇ ਨੇ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਕੋ ਅਟੇਨ ਕੀਆ, ਫਲਾਨਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ, ਈਰਖਾ ਕੇ ਕੀੜੇ ਕੋ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਵੀ ਵਿਲ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਿ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਮੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੁਮਕੋ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਾਣਤਾ ਹੂੰ ਉਸਕੋ। ਸੋ ਈਰਖਾ ਨੂੰ ਬੜੀ ਬੇਚੈਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਈਰਖਾ ਨਾਲ ਨਿੰਦਕ ਸੁਭਾਅ ਬਣਦਾ, ਡਿਫੇਮਰ ਐਂਡ ਬੈਕਬਾਈਟਰ। ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਹੈ, ਇਹ ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਹੈ, ਦਿਖਾਵਾ, ਸ਼ੋ ਆਫ, ਦਿਖਾਵੇ ਜੈਸਾ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਈਰਖਾ ਦੇ ਕੀੜੇ ਤੋਂ ਹੀ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਈਰਖਾ ਵਾਲਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਉਹ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਕਬ ਨੀਚੇ ਆਏਗਾ, ਭਗਵਾਨ, ਗੋਡ, ਖੁਦਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਅੱਲਾਹ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਕਬ ਨਿਆਏ ਹੋਊਗਾ। ਈਰਖਾ ਵਾਲਾ ਇਹ ਟਿੰਡੋਰਾ ਪਿੱਟਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਗੁਣ ਵੰਡ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦੀ ਮੱਝ ਮਾਰੀ ਸੀ, ਹਮਾਰੀ ਕਿਸਮਤ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੋਆ, ਹਮਾਰੇ ਯੇ ਨਹੀਂ ਹੁਆ, ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਨਿਕੰਮੇ ਨਿਕਲੇ ਹੈ, ਯੇ ਵੋ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਾਣੀ ਵੰਡ ਵਾਲਾ ਕਰਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਈਰਖਾ ਵਾਲੇ, ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ। ਸੋ ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ ਕਾਣੀ ਵੰਡ ਦਾ ਢਿੰਡੋਰਾ ਪਿੱਟਦਾ ਕਿ ਗੁਣ ਅਤੇ ਤਰੱਕੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਥੈਂਕਲੈਸ, ਨੋ ਗ੍ਰੈਟੀਟਿਊਡ।
सेल्फिशनेस गिव्स बर्थ टू जेलसी, खुदगर्जी नाल ईरखा शुरू होंदी है। ईरखा सानू कित्थे तक लै जांदी है? ईरखा कारण होरना दी तरक्की वाह वाह वेख के बेचैनी, सक्सेस एंड फेम देख के होरना दी कामयाबी या तरक्की नू शक नाल वेखना, मिसजज एंड अंडर एस्टिमेट करना किसी दी कमाई नू, कहना कि ये ब्लैक मनी कमाई है इन्होंने, ओए मैं बार बैंकॉक रहा, सिंगापुर रहा, अमेरिका रहा, मैं देखना लोग यहाँ से माइग्रेट हो गए पर किसी को 20, 25, 30, 50 साल भी हो गए हैं, लेकिन कोई 5 साल पहले गया है या 2 साल पहले गया है, ही गॉट सक्सेस, उसको जॉब अच्छी मिल गई या बिजनेस अच्छा मिल गया, बाकी जेडे 25, 30 साल, 50 साल पर, ओए असी इतने इन्ने साल दे आए हुए हैं, इसने जरूर कोई हेरा फेरी की होगी, दूसरे दी कामयाबी नू शक दे नाल देखना और उस दे पैसे नू हमेशा ब्लैक मनी करार करना। सारे अमीर जरूरी नहीं है ब्लैक मनी कमाते हो, तुसी ट्रूली प्रॉपरली सिंसियरली बिजनेस करो, वन कैन मेक मनी, लेकिन हर किसी नू ब्लैक मनी दा लेबल करी जाना, अदर्स अर्निंग लेबलिंग ब्लैक मनी, है ईरखा वाले की आदत होंदी है। ईरखा वाला होना दे विगाड़ तो खुशी लैंदा है, पावे अपना कुछ सवरे ना और पावे विगड़ भी जावे। सो ईरखा दे विच ना दूजे दिन असी कोई कंपैरिजन और वो दे विच नहीं जाना, ईरखा तो बचना है। पर तुसी एक गल नू महसूस करके देखो, प्लेन जा रहा है, पायलट ने अनाउंस किया मेरे प्लेन में 15 नंबर सीट के नीचे और एक मैं पायलट के पास, इस प्लेन में टोटल 2 पैराशूट है, 15 नंबर सीट वाले की सीट के नीचे और एक मेरे पास, और अफसोस की बात है प्लेन में और कोई पैराशूट नहीं है, प्लेन 5 मिनट के बाद गिर जाएगा, इसलिए आप अपना इंतजाम कर लो। पैराशूट मैं खोलता हूं, देखो ऐसे खुलता है, 15 नंबर सीट वाला थे खुश, मिस्टर एक्स 15 नंबर सीट वाला खुश कि अच्छा पैराशूट ऐसे खुलता, मैंने तो जिंदगी में कभी देखा ही नहीं था, पर आज तो जान पे बनाई और शुक्र मेरे पास पैराशूट है। उसने अपना पैराशूट निकाला और बिल्कुल वैसे ही ऐसे पैराशूट खोल लिया। अब पैराशूट खोल के वो जंप कर गया, आराम से ऐसे आ रहा है, और लोगों ने देखा, एक ने सोचा यार अगर ऐसे कुछ खोलते हैं, उसने अपनी धोती को खोला और ऐसे यू बना के ऐसे खोल के पकड़ के जंप किया, इट डजंट वर्क लाइक पैराशूट बट अ बिट इट सर्व्ड द पर्पस। पर तीसरे बंदे ने देखा, अबे मेरे पास तो धोती भी नहीं है, मेरे पास पैराशूट भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तीसरे बंदे ने सोचा अच्छा ऐसे कोई दो चीज को पकड़ते हैं, उसने अपना कोट उतारा, कोट की दोनों बाजू को पकड़ा और प्लेन से जंप कर गया, दोनों बाजू ऐसे पकड़ के ऐसे जंप किया, कोट में तो कहीं हवा नहीं भरती ना, वो बड़ी तेजी से धरती की तरफ ऐसे जाने लगा, स्पीड से वो जा रहा है, बाकी लोग गिर रहे हैं, लेकिन जैसे ही वो 15 नंबर सीट वाले पैराशूट वाले के पास से निकला ना, उसने देखा वो शूम स्पीड में इतनी तेज, यू नो व्हाट ही सेड, ओए हमारे साथ रेस, पैराशूट छोड़ दिया। असी बिल्कुल एंची कर रहे हैं, बिल्कुल इस तरह ही जेलसी विच अपना बिगाड़ कर रहे हैं। ईरखा वाला होना दे विगाड़ तो खुशी भी लैंदा है, भावें वो कर सके या ना सके, लेकिन अपना कुछ सवरे या ना सवरे बिगाड़ लैंदा है, डिस्ट्रक्टिव सोच है, दूजियां तो हमदर्दी लैण लई
कई बारी मनुख बीमारी सहेड़ना चाहता है। कभी तुसी हॉस्पिटल जाके देखना, दो मरीज होए ना, एक मरीज के बहुत सारे रिश्तेदार उसे देखने आते हैं, दूसरे को कोई देखने नहीं आता, इसको जेलसी शुरू। उन्हें कंपैरिजन कर रहे हैं, ओ यार काश मैं इतना बीमार होता। हा हाय होया किया ईर्खा, इस मन को बसंत की लगे न सोए, ये मन जलिया दूजे दोए। सात संगत, मेरे प्यारे साथियों, मेरे भैन भरावो, मेरी माताओ, मेरे पिताजी और मेरे बच्चे समाज जो भी हो तुसी सारे, इस दे बारे ना जरा ध्यान दे नाल सोचते जाओ कि असी की करते जा रहे हैं। हुण अपने नाल रिलेट करते जा रहे हैं ना, तो शायद ईरखा तो छूट जाइए। लेकिन असी अपने पड़ोसी दे नाल जिहड़ा वैर पाया होया ना, जो ईरखा दा कंपैरिजन कीता होया, उहदे नाल अपना नुकसान करदे आ। एक बड़ा पापुलर इल्यूजन है कि एक बंदा भगवान जी का तप करता है और भगवान जी खुश हो जाते हैं, भगवान जी बोलते हैं मांग क्या मांगता है, कहता है मेरी एक ही इच्छा है, मेरे पड़ोसी के पास जो कुछ हो मुझे उसे आगे रहना है, मुझे उसे डबल ही चाहिए। भगवान जी ने कहा अच्छा, और कहता है इसके अलावा मैं पड़ोसी के बारे में जो कुछ कहूँ उसको चाहे दे देना, वो भी आपका बंदा है, पर मेरे को उसे डबल मिलना चाहिए। सो इसने बोला मेरे पास एक कार होनी चाहिए, पड़ोसी को एक कार मिल गई। अब इसने सोचा मेरे पास दो होंगी तभी वर पूरा होगा। इसने कहा देखो मेरे पास दो कारें हो गई, ठीक है, पड़ोसी के पास एक कार, मेरे पास दो कारें, मेरा 10 लाख रुपए का लॉटरी निकलनी चाहिए, पर पड़ोसी की निकलेगी तो इसकी निकलेगी ना, तो पड़ोसी की 10 लाख की निकली, तो इसने कहा अगर मेरी 20 की निकली तो मेरा वर पूरा, सो इसकी 20 की निकल गई। अब ये बहुत खुश है, जो मैं मांगता जा रहा हूँ भगवान जी देते जा रहे हैं, पर मेरे को एक ही शर्त थी, पड़ोसी से डबल, ईर्खा जेलसी। तो एक दिन इसको पड़ोसी से कुछ नफरत पैदा हो गई, इसने उस नफरत में ये बोल दिया कि पड़ोसी का घर के बिल्कुल आगे एक कुआं होना चाहिए ताकि गिर जाएगा मरेगा। लेकिन हुआ क्या, इसके घर के आगे दो कुएं हो गए। अभी इसने सुबह उठ के देखना था, इसने सोचा वो हो सकता पड़ोसी वो एक कुआं देख के शायद बच के निकल आए, या फायर ब्रिगेड वालों को बुला ले, आर्मी को बुला ले, बच ना जाए, देख ही ना सके और डूब जाए। इसने साथ में दूसरी चीज मांग ली, पड़ोसी की आंख एक तोड़ दो, काणा कर दो। इसके दो कुएं हो गए, दोनों आंखें गई, डबल जो होना था। हम जब दूसरों का कुछ बिगाड़ते हैं अपना डबल नुकसान होता है, वो डबल नुकसान डड्डू की तरह हम ईर्खा से जलते हुए हमको पता नहीं लगता है, लेकिन हमको मटेरियल वर्ल्ड में लगता है हम जीत गए। अपनी योग्यता ते बेपरोसगी अते होरना दी योग्यता ते शक, इनफीरिटी कॉम्प्लेक्स स्टार्ट्स ड्यू टू लो सेल्फ एस्टीम। इहदा मतलब सानू सेल्फ एस्टीम हाई करनी पेगी, अपनी योग्यता वधानी पेगी, अपनी योग्यता नॉट सब्जेक्ट टू अदर्स। कॉपी हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा, पति को उठा के मुसल्ला मारना पड़ेगा इमाम दस्ते का। अपनी योग्यता बढ़ानी पड़ेगी, अपनी सेल्फ एस्टीम हाई करनी पड़ेगी, स्वमान स्वाभिमान, दूजियां दी प्रशंसा का सुभा ना होना, नो एप्रिसिएशन फॉर अदर्स, डिससैटिस्फाइड ड्यू टू कंप्लेनिंग नेचर। जदों असी दूजियां नू एप्रिशिएट नहीं करते हाँ, इहदा मतलब पिछे कोई ईरखा है, इहदा मतलब ईरखा तो छुटन वास्ते सब तो पहला काम यह करना चाहिए दूसरियां नू एप्रिशिएट करन दी आदत पाइए।
आदत सीखिए, वो चांस को कभी भी मिस ही ना करो। वेन एवर यू गेट एनी टाइम एनी चांस 24 आवर्स एनी सिंगल मोमेंट डोंट मिस दैट चांस टू अप्रिशिएट अदर्स। आदत अपने आप नू पएगी कि मैं कंप्लेंट नहीं करनी, मैं नुक्स नहीं कढ़ना, मैं शिकायत नहीं करनी, मनू हमेशा दूसरे नू एप्रीशिएट ही करना है। पॉजिटिव एटीट्यूड बन जाएगा। अंगूर खट्टे हैं, जिन जब अंगूर तक हाथ ना पहुंचे लोमड़ी का, तो लोमड़ी बोलते हैं अंगूर खट्टे हैं। हमारी जहां तक प्राप्ति ना हो, हम बोलते हैं जी ये सब दुनिया माया है, आखिर तो एक दिन मरना ही है। अंगूर खट्टे वाली जो आदत कह रहे हैं ना, इसके पीछे ईर्खा बीमारी है, ना कर सकन दी ना प्राप्ति दी बीमारी, अपने उत्ते शक, शायद मैं ये अचीव नहीं कर सकता। छाती ते सप लेटना, किसी दी भी कुछ भी तरक्की देख के, कुछ भी वड्याई देख के बर्दाश्त न कर सकना। मेरे मदर हमेशा एग्जाम्पल देते रहते हैं कि चिड़ी और बांदर दोनों जंगल च रहते हैं, दोनों आपस एक दूजे को मिलते हैं, और चिड़ी घोंसला बनाती है एक एक तीले दे नाल, पर बंदर हमेशा इधर उधर, कभी इस डाल पर कभी उस डाल पर जंपिंग मंकी बना रहता है। चिड़ी बड़े प्यार नाल नम्रता नाल बंदर नु कहती है, बंदर भैया आप अपना घर क्यों नहीं बना लेते। बंदर पता ही कहता है, अपना बनाऊं या ना बनाऊं तेरा तोड़ूंगा जरूर। असी बंदर नहीं हाँ, असी चिड़ी वांगू अपना आराम दे नाल बस अपनी योग्यता अनुसार जो कुछ कर सकते हैं कर दे जाइए, पर साढ़े वस है कि मेरी जो योग्यता है मैं वो मुताबक ही करा। अपने वस जो कुछ है उन्हों करिए ना। अफसोस की गल है, अखां दा अन्ना ईरखा नहीं करता। बाई चांस जिन लोगों के पास ये आंखें नहीं है ना, वो इन आंखों से जो हम लोग आंखों वाले हैं, दूसरों को देख देख के कंपेयर करते हैं, उनके पास ये, उनके पास ये, उनके पास ये, उनके पास वो, और मेरे पास नहीं, इन आंखों के कारण अफसोस। आंखों वाले ईर्ष्या करते हैं और जिसकी ये आंखें नहीं है वो नहीं करता। आई थिंक वी हैव गॉट डिजीज्ड विजन, डिजीज्ड आई। आंखों के पीछे देखने वाला मन जो है वो ईर्ष्या के कारण डिजीज्ड है, रिजेंटमेंट, एंगर, डिसलाइक, हेट्रेड, एंटीपैथी, डिस्ट्रस्ट, सस्पीशियस, जिन्हों असी पंजाबी च कहिंदे आ कड़वाहट, क्रोध, नापसंदगी, नफरत, विरोध करना, शक्की, बेयकीनी, ए सारे साडे सिमटम्स ने, साडे आफ्टर इफेक्ट्स ने जिन्हां दे कारण साडा नुकसान हुंदा रहिंदा है। ईरखा मनुखी हिरदे च दीमक लगा दिंदी है, स्योंक लगा दिंदी है, जिस नाल रंग फिक्का, अखां कुटियां कुटियां हो जांदियां ने, हैलिश लाइफ हो जांदी है, साडा जीवन नरकी हो जांदा है। सात संगत जी, मेरे प्यारे साथियों, मरण तो बाद नरक है या नहीं, कंपैरिजन शुरू कीता, अपने वास्ते नरक सहेड़ लिया, छुटना चाहते हो? असी सब जी छुटना चाहते हाँ, तो आस्ता आस्ता स्कूल दे कंपीटीशन नंबर्स और ये बोर्ड के एग्ज़ाम और ये एडमिशन ना मिलने पर कॉलेजेस में प्रॉब्लम और रिश्वतखोरी और कॉलेज में एडमिशन ना मिलने के कारण, बोर्ड के एग्ज़ाम में फेल हो जाने के कारण जो नौजवान सुसाइड कर लेते हैं, या जिनको डायरिया हो जाता है, जिनके रिश्ते टूट जाते हैं, जिनको पागलपन हो जाता है, ये सारी प्रॉब्लम से हम छूट सकते हैं।
ईर्खा बीमारी से छूट गए तो, एंड इट इज पॉसिबल, नो नीड टू क्रिटिसाइज गवर्नमेंट्स, नो नीड टू क्रिटिसाइज एजुकेशन डिपार्टमेंट, नो नीड टू क्रिटिसाइज एनी कैपिटलिस्टिक वर्ल्ड, नो नीड टू क्रिटिसाइज पुलिस डिपार्टमेंट, किसी को भी कुछ कहने की जरूरत नहीं है, अपनी ईर्खा निकाल लो बस। अगर हम सब ने एक एक ने मिलकर ये बिना ईर्खा वाला समाज बना लिया ना, लाखों बीमारियों से बच जाएंगे। अभी तक हमको पसंद है, अभी तक पेरेंट्स दे लाइक कंपटीशन हो, कंपटीशन के लिए जब माँ प्रेग्नेंट होती है पेरेंट्स नू सिर पीड़ शुरू हो जाती है, ये जो बच्चा जम्मेगा केड़े स्कूल दाखिल कराना है, जमाना आ रहा है, बच्चा बोलता है 9 महीने हो गए हैं बाहर आना चाहता हूँ, मेरे को ब्लैकबेरी लेके दोगे या नहीं। सत्संग जी सोचो, जो तो ब्लूबेरी ब्लैकबेरी और एप्पल वेन ए फ्रूट्स होते सी ना, कितना मजा सी, आज ये बन गए ने गिज़मो गैजेट्स, एप्पल ब्लूबेरी ब्लैकबेरी। और साडा बच्चा जन्म लैन तैयार नहीं है, पति पत्नी नाल बच्चे रुसे हुए ने, माँ प्यो एक दूजे नाल रुसे ने, पत्नी पति नाल रुसी है, मेरे को ब्लैकबेरी नहीं लेके देते, एप्पल नहीं लेके देते, आय हाय जदो फ्रूट सी किन्ना मजा सी। सारी गल ना पेरेंट्स तो शुरू होंदी है, जरा अपने वाल झाती मारिए थोड़ी जी, जरा जे अपनी फैमिली झाती मारिए, लेट अस ट्राई, लेट अस एनालाइज, कितों शुरू होया बचपना, बचपन में जब हमारा बच्चा टॉय मांगता है, उसको तो टॉय पता ही नहीं है, उसने टॉय देखा, किसी के पास देखा या टीवी में ऐड दिखाई गई, टॉय ले दिया किन्होंने, मम्मी पापा ने, माँ बाप ईर्खा दी बीमारी तो पीड़ित हैं, क्रॉनिक हो गई है, कैंसर दी लास्ट स्टेज ते हैं, वो बच्चे नू टॉय ले देंदे ने, पर जे बच्चा कहंदा है उसके जैसा टॉय मेरे को चाहिए, रोना शुरू करता है, तो यह उन्हूं कहंदे ने अच्छा तेरे को ले देंगे, हुण जदों उन्हूं ले देंदे ने टॉय, वो टॉय किसी नाल शेयर नहीं करता, किसी होर दा टॉय है वो इसनू शेयर नहीं सी करन दे रहा, ये उन्हूं कहंदे हम तेरे को ले देंगे, मुसीबत शुरू। इसको एक बात समझ में आ गई, वो वायरस वाले ईर्खा वायरस के पेरेंट्स का बच्चा है, वो मेरे को नहीं देता इसलिए मेरे मम्मी पापा मेरे को ले देंगे और मैं भी किसी को नहीं दूंगा, बहुत खतरनाक बीमारी है, तेरे को भी ले देंगे। दूजे के पास नया टॉय आ गया, ईर्खा होर शुरू हो गई, आई वॉन्ट उर्स के जैसा, रोना और झगड़ा शुरू, माँ प्यो इस गल का इलाज नहीं लभदे ने, क्यों, पापा ने ऑफिस जाना पैसे कमाने हैं, मम्मी को कंप्यूटर पे ताश खेलनी है या किट्टी में जाके ताश खेलनी है या शॉपिंग करनी है, टाइम नहीं है ना, दोनों पढ़े लिखे हैं, पढ़िया हुआ गुनाहगार, दोनों पढ़े लिखे हैं ना, इतना टाइम नहीं है अपने बच्चे के पास बैठे इसकी साइकी को समझें, हाउ टू हैंडल इट, असी सारे इस बीमारी तो पीड़ित हाँ, असी सब बच्चे का इलाज लभ देनी, दूजे कोल टॉय जो है
ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਲੈ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਟੋਏ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰਨਾਂ ਨੂੰ ਚਿੜਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਬੁੱਲੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਰੂਟ ਕੌਜ਼ ਈਰਖਾ ਸ਼ੁਰੂ। ਹੁਣ ਉਹ ਵੱਡਾ ਹੋਇਆ, ਸਕੂਲ ਗਿਆ, ਸਕੂਲ ਉਸਨੇ ਦੇਖਾ ਜੋ ਆਗੇ ਵਾਲੀ ਬੈਂਚ ਮੇ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਟੀਚਰ ਇਨਕੋ ਪਸੰਦ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਕਰਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਪਿੱਛੇ ਬਿਠਾ ਦੀ ਹੈ, ਟੋਏ ਵਾਂਗੂ ਸਕੂਲ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਈ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬੈਠਾਂ। ਇਹ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਵੇਲੇ ਸੋਚਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹਨ। ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿੱਤਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ, ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਸੈਰ ਕਰਨ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਮੈਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰਦਾ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹਨ, ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹਨ, ਕੋਈ ਵੀ ਗੇਮ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 40 ਮਿੰਟ ਜੇ ਸੈਰ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ 400 ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਸੁਣਨੇ ਕੋ ਮਿਲਤੀ ਹੈ। ਕਾਰਣ, ਉਸਨੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਖੇਲਾ, ਉਸਨੇ ਸ਼ੋਟ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ, ਤੇਰੇ ਕੋ ਅਕਲ ਨਹੀਂ, ਤੂਨੇ ਬਾਲ ਫੈਂਕੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਗਾਲੀਆਂ ਕਿਸ ਕੋ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ? ਜੋ ਮਾਂ ਔਰ ਬਹਿਣ ਉਸ ਗਰਾਊਂਡ ਮੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਗਾਲੀ ਕੌਣ ਦੇ ਰਿਹਾ? 6-6, 7-7, 8-8 ਸਾਲ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਸਿੱਖੇ ਪਤਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਹੈ? ਈਰਖਾ ਵਾਲੇ ਘਰ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹਨ, ਇਹ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਖੇਡਣ ਵੇਲੇ ਸਿਰਫ ਈਰਖਾ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਜਿੱਤੂ, ਓਨਲੀ ਜਿੱਤਣਾ ਹੀ, ਵਨ ਵੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ, ਓਨਲੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਦੂਜਾ ਜਿੱਤੇ। ਪਰ ਇਹ ਜਿੱਤ ਹਾਰ ਦੀ ਗੇਮ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ, ਇਹ ਈਰਖਾ ਬਿਮਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਲਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਪਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹ ਹੁਣ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦਾ, ਹੋਰਨਾਂ ਦੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘੱਟ ਹਨ, ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਾਲਜ ਗਿਆ, ਕਾਲਜ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਈਰਖਾ ਦਾ ਆਲਰੇਡੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਹੋਰ ਉੱਤੋਂ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਤੂਫਾਨ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਹੁਣ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਉਸਕੋ ਤੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਲੜਕੀਆਂ ਪਸੰਦ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤੀ ਹੈ ਨਾ। ਲੜਕੀ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੰਮੀ ਮੇਰਾ ਕਾਲਜ ਜਾਣੇ ਕਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ ਕਿਉਂ, ਤੂਨੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ? ਕੋਈ ਵੀ ਤੋ ਲੜਕਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਦੇਖਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੁੱਛੋ, ਤੂੰ ਲੜਕੇ ਕੋ ਦਿਖਵਾਨੇ ਜਾਤੀ ਹੈ ਕਿ ਪੜ੍ਹਨੇ ਜਾਤੀ ਹੈ? ਬਸ ਇਹ ਉਹੀ ਉਹ ਈਰਖਾ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬੱਚਾ, ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ, ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰਦਿਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਈਵਲ ਥੋਟਸ ਨੂੰ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਜੋਬ ਔਰ ਬਿਜ਼ਨਸ, ਕਮਾਈਆਂ ਦੇ ਧੰਦੇ 'ਤੇ ਕੰਪੀਟ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦਾ ਈਰਖਾ ਦਾ ਕੀੜਾ ਤੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਣ ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਉਨਕੇ ਤੋਂ ਬਰਾਤ ਮੇ 50 ਘੋੜੇ ਆਏ, ਹਾਥੀ ਆਏ, ਇਤਨੀ ਮਰਸਡੀਜ਼ ਕਾਰੇ ਆਈ ਔਰ ਇਤਨਾ ਕੁਛ ਉਹਨੇ ਖਿਲਾਇਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਸੋਹਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੁਛ ਖੁਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਦਾਜ ਪ੍ਰਥਾ ਸਟਾਰਟ, ਸੋ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਅੱਛਾ ਡਾਊਰੀ ਸਿਸਟਮ ਕਾ ਕੈਂਸਰ ਕਾ ਸਮਾਜ ਮੇ ਕੀੜਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਇਆ? ਈਰਖਾ। ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਈਰਖਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੋ ਬੋਲਤਾ ਮੈਨੇ ਦਾਜ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਕੰਪੇਅਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਕਿਸੀ ਕੇ ਸਾਥ। ਪਰ ਉਸਕੇ ਘਰ ਵਾਲੋਂ ਕੋ ਲੋਕ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਇਨਕੇ ਲੜਕੇ ਮੇ ਨਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸ ਹੋਗਾ, ਇਸੀ ਲਈ ਇਨਕੋ ਕੁਛ ਦਾਜ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ। ਉਹ ਸਾਦਾ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਵਿਆਹ, ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਈ ਕਾਂਡ ਹੋਏਗੀ, ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਹੋਏਗੀ। ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ? ਉਹੀ ਸਮਾਜ ਜੋ ਸਾਰਾ ਸਮਾਜ ਈਰਖਾ ਨਾਲ ਪੀੜਿਤ ਹੈ। ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਡਾਊਰੀ ਸਿਸਟਮ, ਔਰ ਡਾਊਰੀ ਸਿਸਟਮ ਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਜੈਸੇ ਨਖੂਨ ਔਰ ਮਾਸ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਨਾ, ਜੈਸੇ ਕੁਆਇਨ ਕਾ ਹੈਡ ਔਰ ਟੇਲ ਜੁੜਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਐਸੇ ਡਾਊਰੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਫੀਟਸਾਈਡ ਜੁੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜੈਂਡਰ ਡਿਸਕ੍ਰੀਮੀਨੇਸ਼ਨ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ,
आज कितने कितनी जगह बदनाम हो रही हैं, कितनी बिरादरियां बदनाम हो रही हैं कि इनके यहाँ पर फीटेसाइड होता है, इनके यहाँ पर भ्रूण हत्या होती है, गर्भ में लड़की को मार दिया जाता है। इस करके कितने सारे प्रोग्राम शुरू करने पैंदे ने कि भ्रूण हत्या ना करो, फीटेसाइड ना करो। कारण ईरखा, ईरखा दे कारण डौरी, डौरी दे कंपीटिशन दे कारण भ्रूण हत्या। और साडा काका जम्मे सानू वधाइयां मिलन। परसों चौथ मैं एक संस्कार विच गया, उत्थे देख के मैं बड़ा दुख महसूस कर रहा सी, ओ माई गॉड, इस जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ने मरते टाइम भी नहीं छोड़ा। क्या ये बुजुर्गों की अर्थी को आग सिर्फ लड़का लगाएगा? माय गुडनेस, लड़की दूर खड़ी देख रही है, प्यार उसका लड़के से मम्मी पापा के साथ ज्यादा है। पूरी दुनिया में आप किस मजहब वाले हो मेरे को नहीं पता, किस स्टेटस के हो, किस कंट्री के हो, कौन सी लैंग्वेज बोलते हो, धर्मी कितने हो, अमीर कितने हो, मैनू नहीं कुछ लेना देना। पर लड़की से ये हक छीन लिया गया है। मेरे को तो लगता है कि लड़की लड़के से ज्यादा अपने माँ बाप का ख्याल करती है और प्यार करती है, और हम उसको चिता को आग लगाते टाइम भी बोलते हैं तुम दूर खड़े रहो, तुम अपने मम्मी पापा अपने बुजुर्गों को तुम ये हक भी नहीं कि उनकी अर्थी में आग लगा सको, तुम नेड़े ही मत आना, क्यों यू आर फीमेल। दिस जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, इसकी रूट कॉज है ईर्खा। क्यों? हमने सोचा उनका पुत्र है हमारा भी हो, उनका पुत्र दाज लाया हमारा भी लाएगा। छोटी मोटी गल नहीं है, दाज दाज से छूटा हुआ समाज बनाना है, फीटेसाइड खत्म करना है, वुंब में बच्ची को ना मारा जाए खत्म करना है, तो ईर्खा से छूटना पड़ेगा। बहुत बारीक है बट बहुत सिंपल है, वेरी वेरी इजी एंड सिंपल। हुन ए वड्डा हो गया, शादी करता है, शादी तो बाद अपनी पत्नी या अपने पति नू दूसरियां दे स्पाउस दे नाल कंपेयर करता है, उतना सुंदर नहीं है, दूसरियां दे नाल कंपेयर करता है उन्हां दे इतना दाज मिलिया, दूसरियां नाल कंपेयर करता है उन्हां कोल इतनी कामयाब पति है पत्नी है, दूजे नाल कंपेयर करता है कि उन्हां दे तां औलाद होई साडी नहीं होई, या उनका पुत्र हुआ हमारा नहीं हुआ। हुन फिर तेरे घर मुंडा मेरे घर नहीं, कुड़ियां अते औलाद अते आ सारी गेम भ्रूण हत्या वाली गेम दे जाल विच असीं फस जांदे हां। हुण इत्थे पॉइंट मेरे बीजी नाल मैं डिस्कस कर रहा सी, मैं चाहवांगा कि जदों भी उन्हां नूं स्टेज ते लियान, बीजी दी कमर दर्द है, शी हैज़ लॉट मैनी प्रॉब्लम्स फिजिकली, शी इज़ नॉट वैल, असीं इन्हां नूं तुहाडी सारिआं दी पेशेंस एकाग्रता नूं रिस्पैक्ट करदे हां, और ये मैं एक्सपैक्ट करदा कि बीजी नूं असीं बड़े आराम दे नाल उपर लैके आवांगे। इन्हां ने भी दो चार पॉइंट अपने मन नाल बनाए ने, हालांकि न्यूयॉर्क बैठे हाँ जदों मैं इन्हां नाल ईरखा टॉपिक डिस्कस कर रहा सी, एट दैट टाइम शी टोल्ड मी ए पूर्वले कर्म दे मत्थे लिखे भाग मिटाण दा ढंग है, शी गेव मी दिस एनालिसिस। She gave me this chart. She made me realized this. जिवें असी पिछे सेल्फिशनेस ही समझा सी, जिस दिन छोटा बच्चा मम्मी उसको दूध बोतल से पिलाती है, लेकिन जिस दिन इसको अपनी उंगलियों पे अपने हाथों में ताकत महसूस हुई कि इस बोतल को मैं पकड़ सकता हूँ, जैसे ही उंगलियों ने पकड़ा उस दिन मम्मी चली जाती है, पर खुदगर्जी शुरू हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही ईर्खा शुरू होती है। ये कब शुरू हुई?
पूर्वला कर्म क्या है, बचपन में जब टॉय लिया था ना, जब टॉय कंपेयर किया गया था, आई थिंक पहले टॉय होते ही नहीं सन, बच्चे आपे ही खेडते रहते सन, आपे ही एक दूजे नूं अपने मोढ़े ते चढ़ा के, चल अच्छा मैं घोड़ा बनता हूँ, अच्छा ये करता हूँ ये करता हूँ, बच्चे नैचुरल गेम्स बना लेंदे सन। अज टॉयज बहुत सारे हैं, कैपेसिटी बहुत सारी है टॉय खरीदने के लिए, बच्चे के कमरे में घूमने की जगह 3 फुट है, 15 फुट का कमरा टॉयज से भरा हुआ है, पर जितना ज्यादा टॉय से भरा है उतनी ईर्खा सता रही है सानू, ये ईर्खा ऊपर तक जाएगी। पूर्वला कर्म कितों शुरू होया, जिस दिन बच्चे ने टॉय मंगया, मम्मी पापा ने दा इलाज नहीं लभ्या, हालां बच्चे नूं नहीं पढ़ाया जा सकता, दे हैव टू फाइंड आउट दिस विजडम, दिस वे, दिस गुर, दिस टेक्नीक, कि रब्बी गुणा दे नाल इस बच्चे नूं ट्रिगर किवें कीता जाए। उन्हूं पहले पदे च कहिंदे ने, तिन बसंत जो हर गुण गाए, हर गुण गाए डज नॉट मीन के बच्चा टॉय मांगे और हम भगवान जी तुम्हारे गुण गा रहे हैं, ट्यून में राग में गाना शुरू कर दें या किसी धार्मिक स्थान पे जाके वाजा बजाना शुरू कर दें, नो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट गुण गाए। गुण गाए मीन्स जो भगवान जी के गुण हैं, भगवान जी की क्वालिटीज जो हैं, गॉडली क्वालिटीज के साथ अपनी विजडम को स्टिमुलेट, अपने दिमाग को, मन की सोचने को स्टिमुलेट करना है, ये क्रिएटिव आइडियाज निकाल सकते हैं, ये मेडिकल साइंस क्रिएटिव आइडियाज निकालती है, आज इतनी चीज़ों में हमने अचीवमेंट्स ली हैं, तो इसमें भी तो निकाल सकते हैं कि मम्मी पापा घर विच बच्चे नूं डील किवें करिया करन। पिछे न्यूयॉर्क विच अज तो 5-6 साल पहला चाइल्ड साइकोलॉजी का PhD लैक्चरर स्कूल विच लैक्चर देन आया, पेरेंट्स नूं नाल दूजे हॉल विच बच्चे, तो वह गल कर रहा सी, अजकल बच्चे डरपोक ज़्यादा हैं। आई रेज माई हैंड, मैं क्या डरपोक पता है क्यों है, इसलिए कि पहले हम एक घर में रहते थे, एक कमरा होता था, एक कमरे में 8 बंदे रहते थे, और आज 8-8 कमरे हैं। हम अपने बच्चे को पैदा होते ही पल्ले में डाल के उसका सेपरेट बेडरूम कर देते हैं, रात को बिजली भी कड़केगी, कुत्ता भी भौंकेगा, बिल्ली भी म्याऊ करेगी, छिपकली भी आ ही जाएगी, कॉकरोच भी उसको नज़र आ ही जाएगा, बादलों की गड़गड़ाहट भी होगी, कोई भी साउंड होगी, छोटा है उसको मम्मी चाहिए, पर मम्मी उसके पास नहीं है, क्यों, कंपटीशन और दुनिया ने पढ़ा दिया सेपरेट बेडरूम होना चाहिए, और ये बच्चा अकेला वहां डर रहा है। उस चाइल्ड साइकोलॉजी के प्रोफेसर ने मुझे डिसएग्री किया, मुझे इसका माइंड नहीं है, पर मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, हमारे भारत में आज तक भी मम्मी अपने बच्चे को पास सुलाती है। वी मस्ट बी प्राउड ऑफ दिस कल्चर, लेकिन जो इस कल्चर को भूल रहे हैं वो बच्चे को मेड के साथ दूसरे कमरे में सुला देते हैं, क्योंकि एक नया फैशन आया है, किंग साइज का डबल बेड होना चाहिए, उसमें हम दोनों अलग बेडरूम में रहेंगे। पता नहीं कहां से आ गया ये बेड जिसमें बच्चे के सोने की जगह नहीं है। ईर्ष्या बीमारी है। अब आप देखना, हम कोई भी मकान बनाएंगे उसमें हम जब डबल बेड लाएंगे और सबको बताएंगे ये हमारा बेडरूम है, पर ये नहीं बताते इस बेडरूम में मेरा बच्चा पैदा होते ही सो नहीं सकता, बस ये सेंटेंस बोलते नहीं है, क्यों, एक ईर्ष्या है। कहाँ से शुरू हुई, लोगों के बेडरूम देखे हैं, उन्होंने डबल बेड लगाया हुआ है, कट्ठा जुड़वा,
ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਈਰਖਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਡਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫੀਅਰਫੁੱਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਫੀਅਰਲੈਸਨੈਸ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਬਿਲਕੁਲ ਡਰਪੋਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੈਟੀਰੀਅਲਿਜ਼ਮ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆਂ ਕ੍ਰਿਟਿਕਸ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਰਟੀਕਲ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਮੈਰੀਕਾ ਕੋਲ ਪਦਾਰਥਵਾਦ ਔਰ ਪੈਸਾ ਔਰ ਡਾਲਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਹਰ ਅਮੈਰੀਕਨ ਡਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ। ਅਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਗਏ ਅਸੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸਿਰਫ ਅਮੈਰੀਕਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨੋ ਨੀਡ ਟੂ ਸੇ ਅਮੈਰੀਕਾ, ਨੋ ਨੀਡ ਟੂ ਸੇ ਅਮੈਰੀਕਨਸ, ਹਮ ਸਭ ਡਰਤੇ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਬੋਲ ਦਿਆ ਜਾਏ ਨਾ, 3 ਦਿਨ ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, 3 ਦਿਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਔਰ 3 ਦਿਨ ਫਲਾਨੀ ਸਬਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਫਲਾਨਾ ਵੋ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਹਮ ਸਭ ਭਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, 3-3, 4-4 ਫਰਿੱਜ ਰੱਖ ਲੈਂਗੇ, ਸਟੋਰੇਜ ਬਣਾ ਲੈਂਗੇ, ਔਰ ਅਗਰ ਹਮਾਰੇ ਡੋਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਪੜੋਸੀ ਉਨ ਚੀਜ਼ੋ ਕੇ ਬਿਨਾ ਮਰ ਵੀ ਜਾਏ ਤੋ ਨਹੀਂ ਦੇਂਗੇ। ਡਬਲ ਬੈੱਡ, ਬੱਚਾ ਡਰਪੋਕ, ਹਮ ਵੀ ਡਰਪੋਕ ਕੀ ਔਲਾਦ, ਐਂਡ ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਨਿਊ ਔਲਾਦ, ਔਲਾਦ ਡਰਪੋਕ, ਜੀਵਨ ਨਰਕ ਬਣ ਗਿਆ। ਈਰਖਾ ਮਾਨਸਿਕ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਰੋਗ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਈਰਖਾ ਭਰਿਆ ਦਿਲ ਬਣਦਾ। ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਡੀਕਲ ਟਰਮਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਦਿਲ ਇੱਕ ਔਰਗਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲੱਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਹਰ ਮਸਲਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਦੀ ਫਲਾਣਾ ਚੈਂਬਰ ਹੁੰਦਾ, ਫਲਾਣਾ ਚੈਂਬਰ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਤਾਂ ਮੈਡੀਕਲ ਟਰਮਸ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫਲਾਣੇ ਦਾ ਦਿਲ ਚੂਹੇ ਵਰਗਾ, ਫਲਾਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿੱਲੀ ਵਰਗਾ, ਫਲਾਣੇ ਦਾ ਤਾਂ ਦਿਲ ਹੀ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਹੈ, ਫਲਾਣਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕੰਜੂਸ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਇੰਜ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਦਿਲ ਈਰਖਾ ਭਰਿਆ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਈਰਖਾ ਭਰਿਆ ਦਿਲ, ਜੈਲਸੀ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਈਰਖਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਬਲਾ ਕਰਮ ਸਾਨੂੰ ਟੋਏ ਵੇਲੇ ਕੈਚ ਕਰ ਗਿਆ, ਇਸ ਪੂਰਬਲੇ ਕਰਮ ਨੂੰ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਵਿਜ਼ਡਮ ਲੋ, ਈਰਖਾ ਸੇ ਛੁੱਟੋ। ਬੱਚੇ ਕੋ ਤੋ ਨਹੀਂ ਮਾਲੂਮ, ਲੇਕਿਨ ਹਮ ਸਭ ਬੜੇ ਵੀ ਈਰਖਾ ਸੇ ਭਰੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਪੇਰੈਂਟਸ ਡੂ ਈਰਖਾ, ਇਟ ਗੋਜ਼ ਵਿਦ ਅਸ ਟਿਲ ਲਾਸਟ, ਮਰਨ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਜੈਲਸੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਐਸ ਸੂਨ ਐਸ ਪੋਸੀਬਲ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਈਰਖਾ ਤੋਂ ਛੁੱਟਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਔਰ ਇਸ ਭਾਰਤ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਸਾਰੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੇਗੀ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕੋ ਐਸ ਸੂਨ ਐਸ ਪੋਸੀਬਲ ਇਸ ਈਰਖਾ ਕੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸੇ ਛੁਡਾਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਗਰ ਆਪ ਸੱਚ ਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜ ਗਏ, ਸੱਚ ਕੋ ਵਿਜ਼ਡਮ ਕੋ ਡੇਲੀ ਜੀਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆ, ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਕੋ ਭਗਤ ਅਵਸਥਾ ਕਹਿਤੇ ਹੈ। ਕਿਸੀ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਭਗਤ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤੇ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਨਾ, 3 ਬਸੰਤ ਜੋ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਏ, ਜੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਗੋਡਲੀ ਡੀਡਸ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਭਗਵਾਨ ਕਿਸੀ ਸੇ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ। ਮਤ ਭੁਲੇਖਾ ਖਾ ਜਾਣਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਭਗਵਾਨ ਜੀ ਕੋ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਹੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾਸਤਕ ਹੋ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਗਾਲੀ ਨਿਕਾਲੇ, ਜਾਂ ਉਨਕੀ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਨਾ ਕਰੇ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ, ਤੋ ਭਗਵਾਨ ਜੀ ਈਰਖਾ ਕਰਕੇ, ਜਲਨ ਕਰਕੇ ਉਸਕੋ ਦੁਖੀ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਨਰਕੋ ਮੇਂ ਫੈਂਕਤੇ ਹੈ, ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਗੋਡਲੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਜੀਣਾ, ਉਸਮੇਂ ਸੇ ਇੱਕ ਕੁਆਲਿਟੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਈਰਖਾ ਮਤ ਕਰੋ। ਸੋ 3 ਬਸੰਤ ਜੋ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਏ, ਪੂਰੇ ਭਾਗ ਹਰ ਭਗਤ ਕਰਾਏ, ਭਾਗ ਪੂਰਬਲੇ ਕਰਮ, ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖਦੇ ਜਾਈਏ, ਪਰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਮਝ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੇਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਾ ਕਿਆ ਅਸਲੀਅਤ ਹੈ, ਰੂਟ ਕੌਜ਼ ਬਤਾਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਸੇ ਛੂਟ ਜਾਊਂ। ਜੈਸੇ ਡਾਕਟਰ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲਤੇ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਉਸਕੀ ਰੂਟ ਕੌਜ਼ ਕੋ ਢੂੰਢਤਾ, ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਰਤਾ, ਔਰ ਹਮ ਬੋਲਤੇ ਇਸਕੀ ਦਵਾਈ ਬਤਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਸੇ ਛੂਟਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ। ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਡਾਕਟਰ ਜੋ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਰਤਾ ਨਾ, ਉਸੀ ਕੋਈ ਤੋਂ ਗਿਆਨ ਪਦਾਰਥ ਬੋਲਤੇ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਸਮਝਾ ਉਸਕੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਜੀਣਾ, ਪੂਰੇ ਭਾਗ ਬਣਾਏ, ਮੱਥੇ ਦੇ ਪੂਰਬਲੇ ਕਰਮ, ਮੰਦੇ ਭਾਗ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਈਰਖਾ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੋਂ ਵਾਇਰਸ ਕੈਚ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਸ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆਨ ਐਂਟੀਪਾਇਰ ਵਾਇਰਸ ਲਗਾਇਆ, ਔਰ ਇਹ ਭਾਗ ਬਣਾ ਲਏ, ਮੰਦੇ ਭਾਗ ਮੰਦੇਰੇ ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ, ਔਰ ਕੱਟ ਕੇ ਕੀ ਹੋਇਆ,
भगत कराए भगत दे तत्ते नू सियारी, हमेशा इस स्टेट ऑफ माइंड में रहना कि मेरा मन सारे शरीर नू ए वाली विजडम ए वाला गुर ए वाला सतगुर ए वाला सच्चा ज्ञान वंडदा रहे कि मैंने ईरखा नहीं करनी। तीन बसंत जो हर गुण गाए पूरे भाग हर भगत कराए, ये मन धंधे बांधा कर्म कमाए। असी की धंधा करते हाँ, नौकरी करना धंधा नहीं है। धार्मिक दुनिया च नौकरी करना बिजनेस करना धंधा समझिया जाता सी, अपने परिवार को पालना कामकाज करना अपनी राइट मीन्स से अर्निंग्स को लाना ये धंधा नहीं है। पर मेरा मन ईरखा करके जो कंपीटिशन इच कमांदा है दैट इज धंधा। ड्यू टू धंधा आई एम इन्वॉल्व्ड इन रैट रेस ऑफ कंपीटिशन ईरखा एंड देन आई एम अर्निंग दैट काइंड ऑफ मनी और अचीविंग द थिंग्स जिदे कारण की हो रहा है मैं ऐसे वाले एक्शंस और वायलेंस विच चला गया वहाँ फंस गया वहाँ। माया मूठा, इसको माया बोलते हैं, मेरे मन का थॉट प्रोसेस माया तो ठगाया गया। किसी पैसे सोना चीज को माया नहीं बोलते हैं, स्त्री को नहीं माया बोलते हैं, मकान को माया नहीं बोलते हैं, बैंक बैलेंस को नोटों को डॉलर को माया नहीं बोलते हैं। मेरे मन का थॉट प्रोसेस दूसरों के पास इतना है, दूसरों की प्रमोशन हो गई है, मुझे नहीं मिला, यहां ठगाया गया, इसको माया बोलते हैं। माया मूठा सदा बिल लाए, विलक रहा है, दुखी है, अपसेट है, जो दूजे दे कोल है मेरे कोल नहीं है। ये मन छूट है, छूट सकता है, छूट ही जाता है जब सतगुर भेट है। अगर आप शेक एंड कर लो ना सतगुर के साथ, सच दे ज्ञान दे नाल, जब सतगुर भेट है, भेंट हो गई, भेंट वार्तालाप हो गई मेरे मन दी जो ठगाया जा रहा सी, हुण सतगुर मिल गया। जम काल की फिर आवे ना फेटा, फेटा हुंदा है उहदे दायरे विच, उहदी पकड़ विच, उहदे बंधन विच, उहदे जम दे डंडे हेठां। जम मरण तो बाद नहीं, विकार अज दे शब्द विच मेरा विकार, पिछले सैमीनार विच मेरा विकार सी सैल्फिशनैस, अज दे शब्द विच मेरा विकार है ईरखा। ईरखा तंग नहीं करदी, हुण मेरे हिरदे दी बगिया विच, मेरे हिरदे दे बाग विच, मेरे हिरदे संसार दे मन दे इस बनस्पति विच खेड़ा खुशी आएगी। ए मन छूटे जा सतगुर पेटे, जम काल की फिर आवे ना फेटे, ए मन छूटा जदों मैं महसूस करांगे ना मेरे को किसी से जेलसी नहीं है। जिस दिन 26 जनवरी को मैंने सेमिनार सुना उसके बाद मेरे को रिकॉग्नाइज हो गया कि जो जो मेरे अंदर जेलसी थी मैं उससे छूट गया। मैंने अपना गणतंत्र दिवस मनाया, मैंने अपना एक नया संविधान लिखा मन का कि इस संविधान में ईर्ष्या नहीं करूंगा, जेलसी नहीं करूंगा, आप किसी के साथ किसी को कंपेयर नहीं करूंगा, अपने बच्चों को कंपेयर करा के उनको इस नरक में ईर्ष्या के विकार नरक में नहीं डालूंगा। ये मन छूटा, गुर लिया छुड़ाए, सच दी विजडम ने छुड़ा लिया। नानक माया मोह शब्द जलाए, जो मेरी अटैचमेंट थी ईर्ष्या के साथ, थॉट प्रोसेस माया मोह, मोह अटैचमेंट, आई वॉन्ट टू कंपेयर। ओ नहीं वीर जी, कंपेयर करके आगे तो बढ़ना ही है ना, कंपटीशन हमको आगे ले जाता है, हमको इम्प्रूव कराता है, तो आपको दूसरों को पीछे छोड़ना होगा। लोग बहुत खुश होते हैं दूसरों को पीछे छोड़ के, दूसरों को हरा के, दूसरों को दबा के, दूसरों की प्रमोशन रुकवा के, दूसरों के कंधों के ऊपर पाँव रख के आप ऊपर चढ़ के दूसरा चाहे मर जाए मैं आगे बढ़ जाऊं। एक भोला सा इंसान पूछता है ये जो ओलंपिक रेस में इतने सारे लोग भाग रहे हैं इनको क्या मिलेगा,
उसने बोला जो फर्स्ट आएगा उसको गोल्ड मेडल मिलेगा। तो बाकी जो इस रेस में 9-10 बंदे भाग रहे हैं, इनमें से एक को गोल्ड मेडल मिलेगा, बाकी 9 क्यों भाग रहे हैं? सोचो, ये जो दूसरों के साथ कंपेयर करके कुछ भी अपने बच्चे को आगे करके दूसरे बच्चे को पीछे कर देना, किसी से मिलके कुछ कर देना, ये गणतंत्र दिवस हम कब मनाएंगे कि अपने गणतंत्र दिवस के संविधान में से हम दूसरों के साथ जेलसी छोड़ दें? अगर हमने ये जेलसी छोड़ दी, ए मन छूटा गुरलिया छड़ाए नानक माया मोह शबद जलाए, जो मेरा ईरखा दा कीड़ा सी ना, ओनू सतगुर दी मत दी कीमोथेरेपी दित्ती, ए सड़ गया। इस कीमोथेरेपी नाल बॉडी उत्ते कैंसर दे अगेंस्ट कुछ होर साइड इफेक्ट हो जाते सन, पर सतगुर ने कीमोथेरेपी दे के इसनू बिल्कुल जला दिता और मेरा शरीर दोबारा प्रफुल्लित हो गया। 3 बसंत जो हर गुण गाए, नानक सदा बसंत है। इनू कहंदे ने बनस्पत मौली चढ़िया बसंत, बारली कायनात दी गल नहीं चल रही। मेरे हिरदे बाग इच मन खिड़िया हरिया बाग, बनस्पत मौली चढ़िया बसंत, ए मन मौलिया सतगुर संग विजडम, तुम साच त्यावो मुगद मना, ता सुख पावो मेरे मना, रहाओ इत मन मौलिया पिया आनंद, देन यू फील दिस हैप्पीनेस, देन यू फील दिस फ्रेग्रेंस, देन यू फील वननेस विद गॉड। वंस छूट गए किसी से भी कुछ भी कंपटीशन नहीं है, क्योंकि मैंने लोगों की तरफ देखने वाली आँखें खो दी हैं, अब मेरे को मन की आँखें मिल गई हैं। मन चाहता है मैं अपने निज कर दे अंतरात्मे दे नाल जुड़ा, मैनू मेरा गॉड चाहिदा है, मैं अपनी पली नबेड़ा। हुण असी अपने बिल्कुल उस स्टेट ऑफ माइंड तक पहुँच गए हाँ कि जिथे असी ईरखा दे आफ्टर इफेक्ट सिमटम्स नू देख रहे हैं, रिकगनाइज कर रहे हैं। ते हुण मोस्ट वैल्यूएबल पार्ट है कि असी इस नू अप्लाई करके हुण छुटना किस तरह है। कई सज्जन शुरू शुरू विच आके चले जाते हैं, उन्हां दी कोई मजबूरी हो सकती है, मैं उन्हां दी गैर हाजिरी च उन्हां नू ब्लेम नहीं कर सकता। इस करके मैं सोच रहा हाँ कि जेकर कोशिश की जाए कि लास्ट तक सुनिए तो हो सकता सानू बेनिफिट ज़्यादा हो सकता है। सो नाउ फैमिली लाइफ, ईरखा इन आवर फैमिली लाइफ, बच्चा किसे होर नू माँ दी गोदी च देखता है, गेम शुरू होएगी माँ प्यो तो, माँ प्यो अपने बच्चे पति पत्नी मजहब होरना नालों कटिया लगना, ये जदों ये नॉट कंटेंटेड स्टेट ऑफ माइंड बनती है ना, तो असी दूसरों के नाल कंपेयर करते हैं और अपने घर वाली हर चीज़ नू कटिया समझन लग पैंदे हैं। साड़ी फैमिली के अंदर ये वापरदा है। दो बच्चों की आपसी ईरखा का कारण मापियां की गलती हो सकती है। अज ही सवेरे नाश्ता करदे बीजी मैनू कह रहे सी तू ए पॉइंट लिखिया, मैं क्या कि हुण इन्हां ने दसिया ही मैनू अज सी, मैं उत्थे तक डवैल नहीं कर सकिया। शी सैड एक माँ प्यो दे दो बच्चे ने, मान लिया एक पहला बच्चा जमया, इन्हां ने इसनू बहुत प्यार किया, बड़ा पैंपर किया, बच्चे नू पूरी तरह पैंपरिंग करके पूरा प्यार लाड कर करके इतना उन्हूं ट्यून्ड कर दिता कि वह बच्चा इन्हां दे प्यार दा, इन्हां दा हर वेले ध्यान रखन दा फुली पैंपर्ड होने के कारण इस तरह मुथाज हो गया, स्पॉयल हो गया कि जदों घर विच दूजा बच्चा आंदा है उस बच्चे निक्के बच्चे नू अटेंशन ज़्यादा चाहिदी है, पर इसनू पहला जड़ी गलती की गई उस गलती दे कारण उस बच्चे दे नाल ईरखा शुरू हो जाती है, मेरी माँ इसका ज़्यादा ध्यान रखती है। किसी वेले मनु ए ईरखा हो गई सी कि मेरा वड्डा भरा है योगी जो अजकल न्यूयॉर्क रहिंदा है, भई मेरे बीजी ना ओदे नाल ज़्यादा प्यार करदे ने, मैं वर्ड यूज़ किए थे, सक्का है मैं मत रहा,
एंड मे बी इट हैपन्ड मैनी टाइम्स के घर अंडे ले आए गए, शायद अंडा एक सी, उसने काम ते जाना सी उन्हें दे दिता। ईरखा स्टार्ट्स, आई सैड हो सकता है उन्हें दिता, शायद मक्खन आखिरी चम्मच सी उस दे फुलके ते रख दिती, शायद उसका फुलका रुड़िया ज्यादा वधिया बनया होया सी उहदे ते मक्खन रख दिता, मेरा फुलका कच्चा सी स्वाद नहीं आया, तुसी उन्हें ते बड़ा वधिया दिता है, हो सकता है। यस, मैं इस रोग से पीड़ित हो चुका हूँ, मैंने अपने मम्मी पापा को भी औरों से कंपेयर करके बुरा समझा, मैंने अपने बहन भाइयों को भी दूसरों से कंपेयर करके बुरा समझा, मैंने अपने आप को इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स में डाला, इसलिए मैं उस बात को शेयर कर रहा हूँ। दो बच्चों की आपसी ईरखा का कारण मापियां की गलती भी हो सकती है, लेकिन आज जदों बीजी ने मनु ये वाला पॉइंट शेयर किया कि वो जड़ा निक्का बच्चा है ना, उन्हें तो कुछ समझ नहीं है, जड़ा हुने पैदा होया है, ओदियां जड़ियां नीड्स ने उन्हां दा इस तरीके नाल ध्यान रख्या जाए कि जड़ा पहला बच्चा है ना, इहदे जज्बात ना हर्ट हो जाण। वी हैव टू लर्न दिस बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड। इस करके असीं लिविंग ट्रेजर दा नाम माइंड एलीवेशन प्रोग्राम दे बदले रख रहे हैं, हाउ टू बैलेंस यूर सैल्फ, माइंड एलीवेट करन दे बदले असीं इहदा वर्ड यूज कर रहे हैं लिविंग ट्रेजर। दुनिया का कोई भी इंसान इसका मेंबर बन सकता है, क्योंकि इसकी फॉर्म भराई, मेंबरशिप फीस और पैसे लेने देने की कोई बात नहीं है। आप इस ट्रेजर को अपने घर में जी लो, यू आर मेंबर ऑफ लिविंग ट्रेजर। ये जीवन जाच का खजाना, ये प्यू दादे का खजाना, कहो नानक जिस मस्तक लेख लिखाए सो एक खजाने ले आ रलाए, आप कोई भी इसको जी सकते हो। दूजे बच्चे का ज्यादा ध्यान रखिए, ये वेले ना कहीं नाना काका जाग पैसी तू परे हो जा, रोला ना पा, दूर चला जा, शोर ना मचाइयो, ये जाग पेगा, इसका मत ले, इसका दूध मत पी, तू इसका इसका हिस्सा मत ले। जदों ऐ वड्डे वाले बच्चे नूं असीं करदे आ, उहदे जज्बात जाग चुके ने, उह थोड़ा अवेयरनेस ही चाह चुका होया। शायद इसी करके एक जोक मैं पढ़िया सी, बच्चा ऐ वड्डे वाला अपनी मम्मी दे नाल जो प्रैगनेंट है डिलीवरी दे पहला ड्यूरिंग प्रैगनेंसी डॉक्टर को जाता है, माँ ने इनू गोद में चुकया या उंगल पकड़ी हुई है, तो वो डॉक्टर एग्जामिन कर रहा है, इस बच्चे वाल मुँह करके कह रहा है, आपको क्या लगता है कैसा लग रहा है? वो बच्चा पता है कि कहता है, मेरी मम्मी को कहो घोड़ा पैदा करे। क्यों? अगर इंसान पैदा किया तो मेरा प्यार छिन जाएगा। है जोक, असी ना जोक्स दे थ्रू बड़ा कुछ सीखते हैं, तो ये सारे जितने इल्यूजन्स ने ये सारे सानू एलीवेट साडा बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड बनाने वास्ते ने। यही सतगुर की टेक्निक है कि अपने नाल रिलेट करके देख। बच्चा किसी होर नू माँ की गोदी विच वेखदा है या माँ नू किसी होर नाल हमदर्दी करदा वेखदा है, इसकी ईरखा शुरू हो जाती है। ईरखा इन चाइल्डहुड वायरस एंटर्ड, हुणे इस नू आ गई है ईरखा, समझ नहीं है, छोटा बच्चा है, पर इस ईरखा दे कीड़े नू बच्चे दी बॉडी तो कढ़न वास्ते सतगुर दी मत वाला, विजडम वाला, यूनिवर्सल ट्रूथ वाला एंटीबायोटिक दा हैवी कैप्सूल किसी तरह देना शुरू करना है, शेयरिंग शुरू करनी है। पर शेयरिंग केड़े मम्मी पापा शेयर करनगे बच्चे नाल, जेड़े आप ईरखा दे विच क्रॉनिक होए हुए ने, जेड़े कैंसर दी टर्मिनल इल एज तक पहुँच स्टेट तक पहुँचे हुए ने, ये बच्चे नू शेयर ही नहीं करते ने। बच्चा खुद देखता है कि दिन रात मेरे मम्मी पापा कंपैरिजन करते हैं, ये तो वो बीमारी के कीड़े नू और मल्टीप्लाई कर रहे होंगे ने। सो जदों बच्चे नू ए ईरखा आई है, ऑबियस है, छोटा है, अनजान है, पर वड्डा हो गया। 10 बालतन 20 रवण तीसा का सुंदर काव है, 40 ही पुर होए, 85 पाक ही से सठी के बुढ़े पाव है, 70 का मत हीण होए, माई गुडनेस,
70 80 90 100 साल दे हो जाते हैं सानू ईरखा सता रही है। जे 12 वर्ष बालपन बीते 20 वर्ष कच्छ तपना कियो 30 वर्ष कच्छ देवना पूजा फिर पछताना बिड़ पियो बुढ़े भी हो जाते हैं मेरी मेरी करते जन्म गयो ईरखा ही नहीं छोड़ दी। ईरखा तो छुट्टन दा आज प्रोग्राम कर रहे हैं डिस्कस कर रहे हैं। सो अपने बच्चे वास्ते काम शुरू करिए कि आस पास एनवायरमेंट बनाइए कि ग्रैंड पेरेंट्स और पेरेंट्स और सिबलिंग्स कंपीटिशन रैट रेस कंपैरिजन दी ईरखा दी गेम और गल्ला और बॉडी लैंग्वेज कारिच ना यूज करया करन क्योंकि इस निक्के बच्चे नू ईरखा आ गई है कि मेरी मम्मी है ये तुम इसकी गोद में क्यों बैठे हो मम्मी इसको हटाओ। उनू ईरखा आ गई पता नहीं सी अनजान है पर छुड़ाना है जल्दी तो जल्दी। ईस्ट और वैस्ट का ही कंपैरिजन सी ना जो असी पहला डिस्कस किया वैस्ट वैस्ट का पैरामीटर है कि कौन कितना जल्दी से जल्दी पैसे की मटेरियल की दुनिया में योग्यता प्राप्त करके मैक्सिमम जल्दी से जल्दी कितना रिच मैन बनता है वैस्ट का पैरामीटर है। ईस्ट का साढ़े भारत का ईस्ट कल्चर का पैरामीटर होंदा सी बोल रहे हैं आजकल वो है कि नहीं मनु नहीं पता लेकिन सी की जब भारत को सोने की चिड़िया बोला जाता था भारत को धर्म की दुनिया बोला जाता है आज वो रिया के नहीं रिया आई डोंट हैव टू लेबल एथे दा ऐसी कौन कितना जल्दी तो जल्दी विजडम लेंदा है। सो असी हुन ईरखा दा कीड़ा बच्चे दे अंदरों जल्दी तो जल्दी कढ़ना है। एक ईरखा नू वैसे शो ऑफ पसंद नहीं है पर ईरखा करन दे कारण किसे दे वास्ते कुछ शो ऑफ कीता जाए वह भी इसनू पसंद नहीं। मनु बीजी ने स्टोरी सुनाई एक पुत्र अपने पिता दे कोलों गल गल ते तंग आके फ्रीडम चाहता सी मन मर्जी करना चाहता हूँ जो आज की लैंग्वेज में है मम्मी पापा से जान छूटे फ्रीडम मिले लिबर्टी मिले मैं जब मर्जी सोऊं मैं जब मर्जी उठूं मैं जो मर्जी खाऊं या मैं ना खाऊं रात के 4 बजे सोऊं और दोपहर को 2 बजे उठूं शाम को 5 बजे मैं नहाने की बात करूं और उस वेले मेरे को बोलूं मेरे को ब्रेकफास्ट चाहिए पर सुबह का ब्रेकफास्ट खराब है मेरे को बाजार से कुछ मंगाना है अब मेरे को जहाँ जाना मेरे को पूछो ही नहीं है ना। आजकल दे बच्चे नू ईरखा और कंपीटिशन और पदार्थवादी गेम ही एक बीमारी लग गई। अगेन मैं नौजवानों नू कंडेम नहीं कर रहा क्योंकि आज दे नौजवान साढ़े वायरस दे कारण बने ब्लेम कम्स ऑन आवर शोल्डर लेकिन ये बच्चा अपने प्यो तो छुट्टी लैके मीन्स प्यो तो नाराज होके रूस के अचानक एक दिन घर से चला गया कार दूजा पुत्र है दूजा पुत्र पिता दा कहना मंदा है पिता माता पिता दा आज्ञाकार है आज मेरे पिता ने पार्टी रखी है आज मेरे पिता ने कार दा सजावट कीती है बड़े सारी लोग बुलाए हैं। ए पुत्र पूछदा पापा आज ये सारा कुछ क्यों इतना वड्डा पॉम्प एंड शो दिखावा क्यों कर रहे हो आज यू नो व्हाट पापा सेड ही सेड वो जिहड़ा रुस्सिया होया पुत्र कई सालों तो चला गया सी ना उहदा फोन आया मैं घर वापस आ रहा ओ हुण ना दुख दा फोड़ा है उसनू ना ए थोड़ा जिहा ना वेलकम और ऐसा कुछ करके ना थोड़ा जिहा ना उस दे जख्म नू मलम लगानी है उहदे वास्ते लोड़ है। इस करके तू ये ध्यान रखना है कि जो तेरे वास्ते कदी पार्टी नहीं रखेगी तेरे वास्ते सारा पॉम्प एंड शो नहीं किया गया तू इस सारे दे कंपैरिजन च ईरखा च ना आई दरअसल तेरे बीमार फोड़े नाल दुखी
सुबह का भूला शाम को घर आ जाए, भूला नहीं कहलाता, उसनू वापस गलवकड़ी च घर च लैण वास्ते ना मैं वेलकम कर रहा। ईरखा की बीमारी, सहुरे परिवार विच कोई तरक्की कर जाए ईरखा वाले नू पसंद नहीं। देखना तुसी नोटिस करना, मेरे घर का जवाई है ना वह तरक्की करे पसंद है, होरां दे घर का जवाई तरक्की करे पसंद नहीं। अगर मैं कुड़ी हाँ, मेरी सक्की भैन जो मेरे पेके तो किसी होर जगह व्याह के गई है, मेरी सक्की बायोलॉजिकल भैन का जिहड़ा पति है वह राइज करे अच्छा लगता है, मेरे जीजा जी शुक्र है मेरी भैन सुखी होगी, वो अच्छा लगता है। पर मेरी ननाण, मेरे पति की सक्की भैन जे उदा हसबेंड राइज करे या वो भैन राइज करे, मेरी ननाण और मेरी ननाण का घरवाला जीजा जी राइज करन, वो ईरखा नूं नहीं पसंद। मतलब सहुरे परिवार का कुछ भी वधे पसंद नहीं, अपने पेके का सब कुछ वधे बहुत पसंद है। ईरखा बीमारी है घर में, ये दराणी जिठानी और ननाण के और सास के डिस्क्रिमिनेशन के झगड़े खत्म हो सकते हैं अगर ये ईरखा बीमारी से छूट जाएं। आज दुनिया दे विच प्रॉपर्टी दे नां हेठा दो सक्के भरा चाहते ने आपस विच के इहदा बच्चा मरवा दिता जाए, या इस दे घर बच्चा होवे ही ना, या ए मेरे भरा ते दी पत्नी दी बने ही ना, ताकि ये प्यार विच इहनां दा बच्चा होवे ही ना। कारण ओनली प्रॉपर्टी, घरां दी सारी जायदाद, सारा सुकून, सारी शांति, सारा प्रेम प्यार झगड़े विच बदल गया ईरखा दे कारण। अते लोग बहुत खुश होते हैं अगर अपने हित वाले के लिए रिश्ता जुड़वाने के लिए दूसरों का रिश्ता प्लान करके तोड़ाया जाए। इस तरह बहुत लोग करते हैं, अपना पुत्र शराब भी पीए तो नहीं दसते हैं, और दूजे वाला शराब की दुकान दे कोलों लंघ जाए तो सारी उम्र लेबल लगा देंगे ने, एक बारी देखिया सी उत्थे खड़ा सी। सो अपने केवल अपने बच्चे लई जायदाद रखनी, किसी का रिश्ता तुड़वा के अपने हित वाले नाल कराना, डिस्क्रिमिनेशन इन फैमिलीज। अच्छा असी उन्हें दा सोल्यूशन सीखना है कि मापे अपने बच्चियां दे नाल ईरखा नहीं करते हैं। माँ प्यो वास्ते सारे बच्चे बराबर होंदे ने, माँ प्यो दा दिल नहीं करता भी एक बच्चा राइज कर जाए, दूसरा बच्चा गिर जाए, डाउनफॉल आ जाए उसके जीवन में, माँ प्यो नहीं चाहते ने। इस करके गुरबाणी च कबीर जी कहते ने, जननी चीत न राखस देते। सानू यह सीखना जे किसी नू आ भी जाए तो उन्हें ईरखा नहीं करनी। ईरखा छड्डन नाल वेख के अंडिट करन अते माफ करन दा सुभा बन जाता है। सो फोरगेट एंड फोरगिव करन दी आदत सीखनी है। द मोर वी फोरगेट, द मोर वी फोरगिव अदरस, दूसरों नू माफ करिए अते वेख के अणडिट करन दी जात सीखिए, साडी ईरखा घटदी है। ईरखा वाला किसी नू माफ नहीं कर सकता, ईरखा वाला कीती हुई गलती भुलदा ही नहीं है, हमेशा उसी नू पंडदा रहिंदा है। अपने भैण भरा नाल ईरखा छड़ के माफ़ करना ही चंगा है। सिबलिंग्स कैन फॉरगिव ईच अदर। सो जेड़े भैण भरा एक दूजे नाल ईरखा करते ने, उन्हां नू यही लगा रहिंदा है वह मेरे तो छोटा, पापा ने उसको पैसे ज़्यादा दे दिए, या मम्मी ने अंदर से सोना उसको निकाल दिया, या पापा मर चुके हैं, विधवा माँ है, ये उसकी फेवर ज़्यादा करती है मेरी कम करती है। इस चक्कर च लोग अपनी बुजुर्ग, अपनी ना चल सकन वाली गोडे पीड़ वाली माँ नूं भी कचहरियाँ धक्के दवांदे ने। प्रॉब्लम की है? ईरखा। मैं तो यह सोचना वो अपनी माँ नूं करो ना कचहरी जांदियां कवे, मेरा सब कुछ ले लवो,
मेरी मेरा एक एक बोटी बोटी करके भी ना दूजे भरा नू दे देवो, पर मेरी ये बीमार मां नू मंजे तो उठ के बाथरूम जाना औखा हो रहा है, इनू कचहरी च मैं नहीं ले जाना। आई थिंक इफ वी कैन गेट रिड ऑफ दिस जेलसी वी कैन क्रिएट सच ए नाइस माहौल जिदे साडे बुजुर्ग अते साडे भैण भरा इहदे नाल आपसी तालमेल वधदा है, प्यार वधदा है, साडी परिवारक सांझ मजबूत होंदी है, हारमनी शुरू होंदी है। ईरखा छड्डण नाल जो रूहानियत की आदत बनती है उहदे विच सानू फॉरगेट फॉरगिव हैबिट बनती है, माफ़ कर सकण भुलण दी ते वेख के एडिट करन दी। अपने च योग्यता वधाओ। मैं एक पॉइंट सोच रहा सी, जदों भी दो फ्रेंड्स होन ए एंड बी टू फ्रेंड्स, इन्हां दे विच साडी जिंदगी अंदर फ्रेंड्स तुसी हुण कोई भी बना लो, कोई भी रिलेशनशिप बना लो, जदों दो मनुखां दा आपस विच प्यार है, इन्हां विच जब भी तीसरा आ जाता है और इसकी तरफ इसका झुकाव हो जाता है, इसको बहुत बुरा लगता है। कारण पता क्या है? ईर्खा। बट सोल्यूशन, ए मन छूटा गुर लिया छड़ाए, गुर सतगुर ने समझाया तू एदे नाल और एदे नाल नफरत ना कर, हेटरेड और ईर्खा दी गेम च ना फस, तू अपनी योग्यता बढ़ा, तू अपनी क्रेडिबिलिटी बढ़ा। अगर इसको तेरे गुणों की कीमत है तो ये तेरे पास आ जाएगा, बट अगर तेरे पास जेन्युइन स्पिरिचुअल योग्यता आ गई ना तो तू ये नहीं सोचेगा ये इसको छोड़ के मेरे पास आ जाए, तू ये भी चाहेगा ये भी आ जाए। असी इस ईरखा बीमारी तो दुखी होंदे आ जदों दो मनुखां दे विच तीजा आंदा है। अपनी योग्यता गुण वधाण नाल ईरखा दा पौधा सुकदा है, पत झड़ तो सदीवी जान छुट जांदी है, बसंत जो चढ़ जांदी है। गुण भी होने नू विखावा लोड़ होंदा है, गुणा वालिया नू नहीं। खुद गर्जी तो उपर उठना सैल्फलैसनैस, दूजिया नू उत्साह देना एनकरेजिंग अदरस, होरना दी तरक्की वेख के खुश होना हैप्पीनैस मिलती है। नफरत छड़नी नो हेटरेड, ईरखा कटदी है। सो जात सीखिए, वी मस्ट प्रैक्टिस दूजिया दी तरक्की देख के खुश होइए। सक्सेस, सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम, सत्कार वाला वतीरा, ये सारा कुछ साड़ी ईरखा नू खत्म कर देने। साड़ा लोगो बनया हो इंज लिविंग ट्रेजर का, एक पत्ता सुक्का बनया हो, एक हरा बनया हो। गुरबाणी सानू सिखाती है जो सुक्का है सूके हरे किए खिनमाए, एकदम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड इज सूखे पत्ते भी हरे हो जाते हैं, पतझड़ खत्म होके सदीवी बसंत आ जाती है। अगर सच का ज्ञान लो, सच का ज्ञान डज नॉट मीन आसमान में तारे कितने हैं, राहु केतु कहाँ पर चला गया, सच का ज्ञान डज नॉट मीन के समुंदर में कितने रतन हैं, सच का ज्ञान डज नॉट मीन हाथ को देखना, सच का ज्ञान डज नॉट मीन के एक कबूतर को या एक तोते को पिंजरे में से निकाल के हमारी कुंडली बताओ। सच का ज्ञान डज नॉट मीन तुम जोडियक साइन कौन सा हो, अच्छा तुम्हारा बर्थडे कब है, अच्छा तुम भी लिब्रा हो, ओ नहीं नहीं मैं तो स्कॉर्पियो हूँ, नहीं मेरे पापा फलाने हैं, मनु सारे ना ही नहीं आते। लोग टीवी देख देख के आई ज्ञान लेंदे रहते हैं, आज पत्थर कौन सा पहनना है, आज हार कौन सा पहनना है, कौन से रंग के कपड़े पहनने हैं, कौन सा बूट पा के निकलना है, कौन सी कार में निकलना है,
कौन सी डील आज करो, आज सिर तो हो के नहीं, आज कपड़े लाओ के नहीं, आज दुकान में जाओ के नहीं, आज पैसा लाओ के नहीं, लोहा लाओ के नहीं, लोग यही ज्ञान लेते रहते हैं। ज्ञान का मतलब पता की है? सतगुर की मत ज्ञान का मतलब लैण का मतलब है ओ वाली अकल जिससे मेरे को मेरे अवगुण देखने की, मेरी डेफिशिएंसी शॉर्ट कमिंग्स देखने की समझ आए। एंड यू आर रिलीव्ड फ्रॉम ईर्खा, रिलीफ मिल गया, ईर्खा से छूट गए, अपना अवगुण देखिया और अपने अवगुण नु ठीक करन दी मत लैनी। सो पैरेलल बोथ टूगैदर, ऐसी मत लैनी जिदे नाल मैं दूजियां दे अवगुण ना देखिया करा, अपने अवगुण देखा और अपने अवगुण तो मुक्त होवां। उसनू कहंदे ने धर्म खंड, उहदे विच जा कहंदे ने ज्ञान खंड का आखो करम। ओ भगवान जी मेरे को अब बताओ ना, मेरे अंदर ये गलती है, अब इससे गेटरिड कैसे हो, छूटू कैसे? इस ज्ञान की बात चल रही है। एक पेड़ के नीचे रात को बैठ के लाइट जल जाएगी, अचानक भगवान का लश्कारा नजर आएगा, कोई फोटो कोई नजर आ जाएगी, इस ज्ञान की बात नहीं चल रही है। किसी को ज्ञान हो गया वो हमको नहीं समझा सकता, उसको अपने अवगुण समझ में आए हैं, इस ज्ञान की बात चल रही है। बट असी ईरखा तो रिलीव नहीं होंदे, होरां नूं वड्यांदे नहीं हाँ, एपरीशिएटिंग अदरस की आदत पाई है, वी कैन बी रिलीव्ड। नम्रता सीखिए, जिवें पानी चल निवाण नूं, निम्रता वाला सुभा आप मारे दूजिया की निरपक्ष वड्याई कर सकता है। ह्यूमिलिटी सानू ईरखा तो बचाती है। सो सानू लव टू योर सैल्फ, लव टू यूअर इनर गॉड, अपने मजहब वाले गॉड की बात नहीं मैं कर रहा। लोग बोलते हैं मैं अपने धर्म के भगवान को याद करता हूं, वो कहता हूं मैं अपने धर्म के खुदा को याद करता हूं, कहता मैं अपने धर्म के गॉड को याद करता हूं, दूसरे का बुरा लगता है, ईर्खा बीमारी। नो नो, अगर ईर्खा से छुटना है लव टू यूर इनर गॉड, अंदर वाले रब नाल प्यार करना शुरू कर। लव टू यूर नेबर, साड़ी नेबर दे नाल सब तो ज्यादा लड़ाई रहती है, पड़ोसी दे नाल रहती है, स्पाउस दे नाल रहती है, ये सब तो जोरदार पड़ोसी ने साडे। लव टू यूर नेबर, नेवर कंपेयर विद अदर्स के उना कोल की है और मेरे कोल की नहीं है, डोंट कंपेयर। शेयरिंग सांझी वालता नाल ईरखा मुक जाती है। नाउ द लास्ट, धार्मिक दुनिया, सारी दुनिया को ईरखा की बीमारी से बचने के लिए धर्म का फलसफा पैदा हुआ। धर्म के फलसफे का गुरुप्रसाद, ग्रेस, कृपा, बख्शिश दी बारिश हमेशा गॉड जी कर ही रहे हन, ताकि रियलाइज कर सकी इत्थे सारे रब जी दे बंदे हन, सारे रब जी ही हन। इस करके एक रब नूं दूजे रब नाल कंपेयर करना ईरखा हो जाएगी। बट धार्मिक दुनिया विच कम्युनल हेट्रेड, धार्मिक दुनिया विच एक दूजे दे नंबर ऑफ पीपल दा झगड़ा ईरखा बीमारी का कारण है। उसको इतने लाख लोग सुनने आते हैं, सिर्फ बिजनेस वर्ल्ड में ही नहीं लोग डेटा कंपेयर करते, धार्मिक दुनिया में जो लोग धर्म को सिर पर तो उठा लेते हैं पर मन के ऊपर नहीं लगाते हैं, मन उनका अंधा हो जाता है तो वो धर्म का ही झगड़ा शुरू कर देते हैं, उसको मजहबी झगड़ा बोलते हैं। मजहबी जनून छोर मजहबादी वादू गिणती दी ईरखा, ईरखा करन वाले जेड़े धर्म दी दुनिया विच हन, ए खोजी धर्मां वालिया नाल अते मनुखा तो खोज करन वाले मनुखा तो ईरखा करदे हन। अरे अगर तुम्हारे मजहब में तुमको कोई गलत फहमी, कोई कर्म कांड, कोई पाखंड, कोई भ्रांति, कोई परम सिखाया गया ना, तो जिस धर्म में परम को काटा गया उसे नफरत मत करो, ईर्खा मत करो,
ट्राई टू अटेन दैट ट्रूथ. क्या सिखाया माधवे, क्या कहिए भ्रम ऐसा जैसा मानिया होए ना तैसा. सीखना समझना धार्मिक स्थान दे कंपैरिजन इच लोगी ईरखा करते हैं. हमारे धार्मिक स्थान पे इतना सोना लगा है, इतना संगमरमर लगा है, डायमंड लगा है, वहाँ पर इतने लोग आते हैं, वहाँ पर गोलक में इतना चढ़ावा चढ़ता है, उनके तो थोड़े आते हैं, यहाँ पर तो लाइन ही 10 घंटे में मत्था टेकने की बारी आती है. ये जो कंपेयर करते हैं ना, ईरखा है धार्मिक दुनिया में. माई गॉड, इतना पौड़ा प्या है ईरखा का. धर्म ने ईरखा तो छुड़ाना सी. क्वांटिटी, चेले, पीपल. रग पंडित गए पाछे पही वहीर, एक अवकट काटी राम की तय चढ़ रहे हो कबीर. जगत की पेड़ा चाल के पीछे चलने की जरूरत नहीं है, अपनी ईर्खा को कटाओ. और धार्मिक दुनिया में जिनके कर्म कांड और पाखंड हैं, वो साइंस से भी ईर्खा करते हैं, साइंस से नफरत करते हैं. अब आप धर्म की बातें करने वालों को सुनना, ऐसे माइक को यूज कर रहे हैं साइंस का, साइंस के सेलफोन को यूज करते हैं, साइंस की कार को यूज करते हैं, साइंस के एयर कंडीशन में रहते हैं, साइंस के टीवी से आपको बताते हैं. साइंस को छोड़ दो जी, साइंस तो धर्म से दुश्मनी है, साइंस को बिल्कुल मत मानो. आप सारा कुछ साइंस का यूज किया, पता क्या है ईर्खा कि सारी दुनिया एक दिन साइंस खा जाएगी, लोग बिल्कुल मैकेनिकल हो जाएंगे. साइंस नहीं बोल रही मैकेनिकल हो जाओ, साइंस तो आपके लिए सच खोजती है, जैसा सच है वैसा सामने लाने की कोशिश करती है, यही तो असली धर्म का काम है. लेकिन जो धार्मिक दुनिया में लोगों को ईर्खा है, वो इस बात की भी है कि लोग साइंस को मान के मेरे पांव नहीं पड़ेंगे, लोग साइंस को मान के मेरे चेले नहीं बनेंगे, लोग साइंस को मान के खुद मुख्तियार हो जाएंगे, लोग साइंस को मान के मेरे पाखंड को नहीं मानेंगे. मैंने एक पाखंड रचाया हुआ है, भूत प्रेत होते हैं, साइंस बोलती है नहीं होते हैं. मैंने एक पाखंड बनाया हुआ, मरने के बाद स्वर्ग नरक होता है, साइंस बोलती है नहीं होता है. ऐसे किसी भी धर्म को बिना निंदा किए हमने ये सोचना है कि मुझे साइंस से अगर आंखें खुलती हैं, साइंस ने न्यूटन लॉ बनाया, न्यूटन ने लॉ क्रिएट नहीं किया है, बनाया रब जी दा लॉ है. रब जी दे लॉ नू न्यूटन ने सिर्फ देखा, महसूस किया. आर्किमिडीज प्रिंसिपल महसूस किया, बर्नौलीज थ्योरम महसूस किया, थॉमसन और दुनिया पार दे साइंटिस्ट ने जो सच कुदरत च लभ्या दुनिया अग्गे रखिया कि इसके बारे में परम है. माधवे क्या कहिए परम ऐसा जैसा मानिया होई ना तैसा. 2+2=4 करके सामने रख देती है साइंस. इस करके साइंस से जो धर्म वाले नफरत करते हैं उसका कारण ईर्खा है. अगर हम अपने आप को रियल स्पिरिचुअल धार्मिक आइडियल इंसान समझना चाहते हैं, जीना चाहते हैं, तो हमको साइंस से ईर्खा ईर्ष्या जेलसी नहीं करनी. मैं उम्मीद करता हूं कि आपके दिलों को छू सकूं, कि हम सब एक दूसरे से विचार वटांदरा शेयरिंग करके समझ सकें कि कंपटीशन की रेट से छूटना है, अमीर बनने की दौड़ से छूटना है, एक दूसरे से नफरत वायलेंस की गेम से छूटना है, तो हमको ईर्खा ईर्ष्या जेलसी की जलन से छूटना होगा. तो हमारे यहाँ पर रियल खेड़ा विकास खुशी हैप्पीनेस आ जाएगी. उसको बोलते हैं नानक तिना बसंत है जिन कर वस्या कंत. आप अपने घर में रहेंगे ना, अपने हृदय घर में रहेंगे, तो अपने हृदय घर के भगवान जी मेहमान के साथ प्यार कर सकते हैं. ईर्खा की जलन के कारण वो बाहर चले जाते हैं, हम दुखी हो जाते हैं. उसको शुरू किया आज हमने, से एनिस फिरें जलंत. वो दिन रात जलते रहते हैं ईर्खा की अग्नि में. कौन? जिनके कंत
दिशापुरी जो यहाँ से बाहर चले गया दूसरों की तरफ देख रहे हैं. सो डोंट क्रिएट एनी अदर पर्सन और पीपल और एनी थिंग टू कंपेयर. वन कैन गेट रिड ऑफ जेलसी.